Alchemical and radiological investigation were all sent in the hospital. During her medical option, she was told about some exercises. Exact exercise she was not doing during this hospital. Surgical options were also discussed with my patient, and my patient was wishing for some permanent method of this permanent treatment for this. Regarding her obstetrical history, she is para 7 with the last born child 20 years back. Her first born was a female child 1 year after her marriage. She is now 39 years back, and this was a spontaneous normal vaginal delivery by a traditional birth attendant at home. There was no antepartum, intrapartum, and postpartum complications. Her second born child was 6 years back, normal vaginal delivery with no complication, and all the kids were breastfed and vaccinated. She had 5 daughters and 2 sons. All were delivered at home by a traditional birth attendant. She does not give any history of prolonged labor, early pushing, instrumental deliveries, any cervical tear, any retained placenta, or the good sized baby in all of her deliveries. Regarding her gynecological history, she's menopausal from the last 10 years, and there is no history of any hormonal treatment or any postmenopausal symptoms. She does not practice any method of contraception except Varian methods, and Pap smear was never taken. Past medical and surgical history, she is hypertensive from the last 7 years, and she is not taking any treatment. And on and off, she went to the local doctor for medication, and there is no history of diabetes, anemia, cardiac, asthma, or any history of blood transfusion in her past. Regarding her family history, there is no history of diabetes, hypertension, any breast, uterine, ovarian, or colon malignancy, and there is no history of any. The surgical history is also not significant. She denies any medical history of allergies to any drug. She's non-smoker, non-addict, with regular sleep and appetite. She does not give any history of heavy weight lifting or heavy household activity or climbing of stairs. Regarding her socioeconomic history, she lives in her personal house with the 3 rooms and a satisfactory adequate sanitation and water for drinking. On examination, a well-oriented, cooperative looking lady with a well-oriented time, place, and person, having the BMI of 25 kg per meter square, with a pulse of 90 per minute, regular volume, and blood pressure of 130 by 90, and temperature of 98.6, respiratory rate of 16 per minute, was sitting comfortably on the bed. There was mild pallor in her hands with no clubbing, cyanosis, chylonychia, jaundice, or any oral dental hygiene was satisfactory. Thyroid was not large, and there was no sacral, pedal, or periorbital edema. Lymph nodes are not palpable, and breasts were bilaterally symmetrical with no obvious swelling or discharge. On respiratory examination, bilateral ventricular breathing with no added sound, on a normal heart sound with the apex beat of fifth intercostal space, with normal first and second heart sounds, and no added sound. On abdominal examination and inspection, abdominis was flattened, moving with respiration symmetrically. Umbilicus was centered in position with no visible pulsation, veins, stria, scar mark, or hernia orifices were also intact. On superficial palpation, non-tender mass and non-tender, and on deep palpation, there was no vestibulomegaly. Pulse sounds were audible. On local examination, vulva, vaginal, normal looking. Stress incontinence was not demonstrable because the bladder was empty. There was a second degree UV prolapse along with moderate cystocele and mild rectocele. There was mild enterocele. A 2 into 1.5 centimeter ulcer on the interior lip of uterus, interior wall of uterus with healing base and defined margins was present. It was bleed to touch, and glove on bimanual examination was a 6 week size uterus with bilateral form is clear. ठीक है, बहुत अच्छा था आपने सारा, इट वॉज वेरी गुड। और चलो पहले हिस्ट्री एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं जल्दी से, फिर इन्वेस्टिगेशंस और मैनेजमेंट का भी देख लेंगे। आई थिंक इट वॉज अ गुड हिस्ट्री, अच्छा आप बोलते हो, बड़ा अच्छी प्रेजेंटेशन थी। और डेफिनेटली देर वर फ्यू पॉइंट्स जो कि कुछ इंपॉर्टेंट भी थे जो कि ऐड होने बहुत ज़रूरी हैं। यूवी प्रोलैप्स का जो है स्टार्टिंग ऑफ विद द बायोडाटा, इट वॉज गुड।
ठीक था बिल्कुल। आप लोगों में किसी को अगर आवाज ना आए या कोई प्रॉब्लम हो मुझे बता देना, बिकॉज़ ये गूगल मीट पे मैं भी फर्स्ट टाइम इस क्लास ले रही हूँ, तो आई होप के सबको ठीक आवाज आ रही है। ठीक है ना? चलो मैडम सही आ रही है बिल्कुल। ग्रेट। सो बायोडाटा आपका बिल्कुल ठीक था, प्रेजेंटिंग कंप्लीट ठीक थी। एक चीज आपने आई डोंट नो प्रेजेंटिंग कंप्लीट में मिस किया है मेरे हिसाब से, विच वॉज द ब्लड मिक्स डिस्चार्ज जो आपने कहा HOPI में। जी मैडम वो सो आई कैन। आई थिंक वो बहुत सिग्निफिकेंट बात है। शी इज पोस्ट मेनोपॉजल और प्रोलैप्स वाज नॉट द ओनली कंप्लेंट, उससे उसी तरह उससे शायद ज्यादा इंपॉर्टेंट बात थी कि अब उसे ब्लड मिक्स डिस्चार्ज हो रहा है, यानी कि वो पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग वाली चीज उसमें आ गई, तो वो तो हिस्ट्री पूरी की पूरी पूरी उसमें बदल ही गई ना। तो जी वो आपने जरूर उसी तरह क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मेंशन जरूर करना है कि उसे कब से आ रहा है। बेशक आपके ख्याल से वो अल्सर की वजह से होगा, बट यू नेवर नो, हमने तो उसे पूरा रूल आउट करना है ना। तो वो जी ब्लड मैडम डिस्चार्ज वाली चीज से आपकी पूरी हिस्ट्री और पूरा केस ही बदल गया एक्चुअली। अच्छा, ठीक उसके है। बाद जब आप डिटेल्ड हिस्ट्री में आए HOPI के अंदर, इट वाज आल्सो गुड, बट अगेन दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है प्रोलैप्स के पेशेंट के अंदर। पहले भी मैं अपने लेक्चर्स में बता चुकी हूँ, आपने खैर काफी वो चीजें ऐड भी की हैं, बट उसको थोड़ा सा और इलेबोरेट करना बहुत जरूरी है, जिसमें यू स्टार्टेड ऑफ विद द प्रेजेंटिंग कंप्लेंट जो कि उसकी थीम समथिंग कमिंग आउट ऑफ वजाइना। ठीक है, अभी उस इसमें बेसिकली जो प्रोलैप्स का पेशेंट की हिस्ट्री को आपने टू या थ्री पार्ट्स में डिवाइड करना है। एक ये कि अब तो जो उसको सिम्टम्स हुए या उसने कैसे नोट किया कि दिस इज देर इज समथिंग विच इज कमिंग आउट ऑफ वजाइना जो उसे डिस्टर्ब कर रहा है, उसके सिम्टम्स क्या थे। दूसरी चीज ये कि कॉज क्या थी उसकी बनी, मतलब व्हाट वाज द कॉज जिसकी वजह से प्रोलैप्स हुआ है। कोई ना कोई कॉज अगर निकल आए बाय द एंड ऑफ योर हिस्ट्री, नॉट ओनली इन प्रोलैप्स, किसी भी केस में, जैसे कि अगर आपका आता है इनफर्टिलिटी का केस आता है या कोई भी और केस आता है, अगर आप उसकी कॉज तक पहुंच जाओ तो आपका आगे पूरा केस बड़ा इजी हो जाता है। तो इट्स ऑलवेज बेटर कि हिस्ट्री में ही आप उसकी कॉज निकाल लो। तो आपने एक उसके प्रेजेंटिंग सिम्टम्स, देन कॉज, और फिर सिम्टम्स में बहुत इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है उसके यूरिनरी सिम्टम्स। चार सिम्टम्स जरूर प्रोलैप्स के पेशेंट में होंगे, एक यूरिनरी, फीकल, बैकएक और डिस्पेरुनिया, ये चार सिम्टम्स उसको जरूर होंगे। तो ये आपने बहुत ज्यादा एलैबोरेट करने होते हैं, लाइक आपने उसका यूरिनरी सिम्टम को पूरा, चाहे बेशक नो नो हो, बट यू एक्सप्लेन एग्जैक्टली कि उसकी यूरिनरी फ्रीक्वेंसी किस कितनी है, अर्जेंसी, नॉक्यूरिया, स्ट्रेस, इनकॉन्टिनेंस, अर्जेंट, हर चीज को आपने उसका रूल आउट करना है, ऑल्सो एक्सक्लूडिंग यूटीआई, बिकॉज यूरिनरी सिम्टम्स तो बहुत ज्यादा रिलेटेड हैं प्रोलैप्स के साथ। जब तक आप उसको एलैबोरेट, बिकॉज यहाँ पर एक पूरी बहस आ सकती है यूरोगाइनी से रिलेटेड, ठीक है ना, उसके उसकी यूरोडायनेमिक्स की पूरी बात आ सकती है। तो आप उसके जब तक हिस्ट्री में यूरिनरी सिम्टम्स ही रूल आउट हुए होंगे, तो आपको क्या पता कि आपने उसकी इन्वेस्टिगेशंस में आगे क्या मांगना। उसके बाद सेकेंडली फीकल हिस्ट्री के, उसको फीकल डिफिकल्टीज क्या क्या है, उसको पेनफुल होती है डिफिकेशन, या फिर उसका शी हैज टू रिड्यूस हर मास बिफोर शी पासेस हर फीसेस, या फिर उसको सिवियर किस्म की कॉन्स्टिपेशन रह गई, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारे अपने सिम्टम जरूर रूल आउट करने हैं फीसेस से रिलेटेड उसके। उसके बाद आ जाता है उसका बैकएक। बैकएक तो खैर ही होगा हमारे हमारे क्या, एवरी एवरी वुमन ऑफ दिस एज विल हैव अ बैक एक, बट आपने इसके अंदर बैक एक बहुत सिग्निफिकेंट है, बिकॉज जब प्रोलैप्स होगा तो सारे लिगामेंट स्लैक्स होंगे, एंड देयर इज ऑलवेज कम समथिंग व्हिच इज जो ड्रैग आउट कर रहा है बॉडी में से, जब वो सारे लिगामेंट्स खींच के बॉडी में से बाहर को आ रहे हैं तो दे आर कॉजिंग पेन, कॉन्स्टेंट डल बैक एक। तो आप उस बैक एक को अगर हिस्ट्री में इग्नोर करोगे या मेंशन ही नहीं करोगे, तो वो आपकी सारी एक थियोरेटिकल नॉलेज को वो कर रहा है कि बिकॉज यू नीड टू नो कि जब सारे के सारे लिगामेंट्स निकल के यूट्रस भी बाहर आ रही है, तो फिर एक कांस्टेंट डिस्कम्फर्ट लोअर बैक में होना बहुत जरूरी है। तो वो आपने जरूर इलेबोरेट करना है कि वही वही पेन की जो सारी हिस्ट्री होती है कि उसकी साइट क्या है, उसकी रेडिएशन क्या है, इज इट मस्कुलर, वो सारा कुछ आपने बैक एक से रिलेटेड करना है। और फिर डिस्पेरुनिया तो डेफिनेटली, बिकॉज इफ देयर समथिंग कमिंग आउट ऑफ वजाइना तो उसको उसको इंटरकोर्स में और सेक्सुअल होंगे, और उससे उससे यू विल आल्सो गेट टू नो कि वो सेक्सुअली एक्टिव है या नहीं है, बिकॉज अकॉर्डिंगली हम लेटर ऑन इफ यू आर प्लानिंग है सर्जरी, वो अकॉर्डिंगली हमें यहाँ पे आसानी होगी। खैर इसके अंदर तो सर्जरी की ऑप्शन बड़ी आसान है, बिकॉज ही इज ऑलरेडी पोस्ट मेनोपॉज। तो ये वाली आपने सारी, और फिर अगेन कॉजेस, आपका एम्फेसिस कॉजेस पे बहुत ज्यादा था, आपने ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री बड़ी अच्छी और डिटेल ली,
देन यू फिर आपने ये जो क्रॉनिक कफ एंड कॉन्स्टिपेशन और वेट लिफ्टिंग वो सारी चीजें तो आपने की है, विच इज वेरी गुड. लेकिन इस पेशेंट की प्रोलैप्स से रिलेटेड जो ये एक एक सिम्टम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है. दिस हिस्ट्री विद ऑल दी सिम्टम्स इन इफ आस्क्ड इन डिटेल शो कि आपकी एनाटॉमी और आपकी थ्योरी पे कितना ग्रिप है प्रोलैप्स से रिलेटेड. तो आप इनमें से कोई भी एक चीज मिस नहीं कर सकते हो. और उसके बाद बात आ जाती है पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग. ये तो केस ही बदल गया ना, अपसाइड डाउन ही हो गया. शी इज हैविंग ब्लड मिक्स डिस्चार्ज ऑल्दो दिस मे बी ड्यू टू अल्सर बट बिफोर गोइंग अहेड विद द अल्टीमेट ट्रीटमेंट आपने उसको रूल आउट तो पूरा करना है ना. तो आपने हिस्ट्री तो उसकी फिर पूरी लेनी है पोस्ट मेनोपॉजल वाली मैडम उसको. एक्चुअली पेशेंट ने ना जी प्रेजेंटिंग कंप्लीट में बताया ही नहीं कि ऐसा कुछ है. जब मैंने एग्जामिनेशन किया तो उसका वो जो डिस्चार्ज अच्छा, था अल्सर से तो उसने मुझे कहा हाँ ये भी मुझे होते हैं. तो तो बस मैडम फिर बात भी हो हम गई ना. बताएंगे, फिर भी उसको हम देखो ठीक है. बात ये है कि कई दफा पेशेंट आपके पास आते हैं, फॉर एग्जाम्पल एक नली पेरिस पेशेंट है, शी इज 30 years ऑफ एज एंड मैरिड फॉर 8 years, शी इज नली पेरिस, बट शी हैज कम विद पेन लोअर एब्डोमेन एंड कम्स आउट टू बी ओवेरियन सिस्ट व्हिच इज एंडोमेट्रियोसिस एटसेट्रा एटसेट्रा. देन यू आस्क, वो मुंह से तो नहीं कह, वो कह रही है मैं तो पेन के साथ आई हूँ फॉर एग्जाम्पल, बट देन यू आस्क व्हाट अबाउट योर फर्टिलिटी, कंसीव करना है नहीं, एंड देन शी सेज हाँ हाँ कंसीव तो करना है. तो बहुत सारी चीजों में आप रियलाइज कराते हैं बट केस पूरा बदल जाता है. तो इफ शी ठीक इज देयर जिस जो फर्टिलिटी और एंडोमेट्रियोसिस है वो केस और हो जाएगा. अगर एक पेशेंट ऐसी है जिसका फर्टिलिटी से बिल्कुल कोई कंसर्न नहीं है और वो सिर्फ एंडोमेट्रियोसिस है, तो उसको किसी और लाइन पे भी लेके जा सकते हो. ठीक तो है ना. इसी तरह जब आपने देख लिया, बेशक पेशेंट ने कंप्लेन नहीं की, इवन इफ यू नो दैट शी इज हैविंग ब्लीडिंग एट दिस एज के पोस्ट मेनोपॉजल होके उसका अगर ब्लीडिंग हो रही है, तो डेफिनेटली वी नीड टू रूल इट आउट ना कि कहीं एंडोमेट्री. अब हम उसका कुछ भी किए बगैर डायरेक्ट, फॉर एग्जाम्पल इफ वी गो अहेड विद, वो हम डिस्कशन तो करेंगे, बट इफ वी गो अहेड विद फॉर एग्जाम्पल कंजर्वेशन ऑफ ओवरी, उसको पैसरी सूट कर जाती है, तो क्या हम उसको ब्लीडिंग के समय पैसरी पे छोड़ देंगे? ऑब्वियसली हमने रूल आउट तो करना है ना कि वो ब्लीडिंग किस चीज की ब्लीडिंग है. तो इस वजह से ठीक है ना, तो ठीक है. इसलिए आपका इसमें फिर वही सारी हिस्ट्री पोस्ट मेनोपॉजल से रिलेटेड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है. जैसे आपने प्रोलैप्स में एक चीज आप थोड़ा सा मिस किया है कि फैमिली हिस्ट्री ऑफ प्रोलैप्स और कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं. ये छोटी छोटी चीजें जो हिस्ट्री बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रोलैप्स के केस में. और उसके बाद आप जो है ना, अगर पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग का जिक्र किया तो वो सारी हिस्ट्री, एंड देन आल्सो अच्छा अल्ट्रासाउंड हुआ, इफ यू गॉट टू नो एनीथिंग इन अल्ट्रासाउंड कि उसके एंडोमेट्रियम में कुछ है, इफ यू हैव हैड हर पैप स्मियर डन और हर एनी एनी सॉर्ट ऑफ सैंपलिंग डन, तो वो सारी चीजें भी फिर इसके अंदर स्पेसिफिकली ऐड हो जाएंगी. ठीक है ना. ठीक अच्छा, है एंड देन वी मैडम. कम टू एग्जामिनेशन. आपका बहुत ही जबरदस्त और बहुत मजेदार तरीके से आपने बताया. योर जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन वाज वेरी ब्यूटीफुली टोल्ड, बहुत क्लियर तरीके से. बट मसला यही है कि जैसे हिस्ट्री वाज आल्सो गुड, उसमें ये चीजें बट ऐड होना बहुत जरूरी है, जो कुछ बातें मैंने आपको बताई हैं. बट मैडम जी कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स का मतलब जैसे एक ओल्ड एज लेडी हाँ में जाके गुड प्रोलैप्स आ क्वेश्चन. रहा है तो उसमें हम मेंशन करेंगे या सिर्फ यंग वाली में मेंशन करेंगे? कर दो. देखो यू नेवर नो, शी नोटिस हर प्रोलैप्स फॉर द लास्ट 6 वीक्स, बट हु नोस के वो प्रोलैप्स पहले का ही हो. पूछने में तो हर्ज नहीं है ना कि मे बी हो सकता है कि उसका कोई पहले से, लेकिन मीनोपॉज में जाके इफ शी इज हैविंग कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर तो चांसेस और भी बढ़ जाएंगे प्रोलैप्स के. एवरी पेशेंट हु इज हैविंग कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर डज नॉट गेट प्रोलैप्स इन मीनोपॉज. तो बट देन टू फैक्टर्स टुगेदर, मीनोपॉज विद कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर कैन लीड टू प्रोलैप्स, या अकेला मीनोपॉज कई दफा प्रोलैप्स नहीं करता. एक खातून जिसके अंदर मीनोपॉज के साथ कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर भी है तो फिर वो प्रोलैप्स के चांसेस और बढ़ा देगा. तो देर इज नो हार्म कि आप उसे पूछ लो. एट टाइम्स पेशेंट्स आर नोन आर डायग्नोज केसेस ऑफ दीज डिसऑर्डर्स एंड दे नो कि उन्हें ये डिसऑर्डर है, और फिर आपका और भी आसानी हो जाती है. यू गेट टू नो द कॉज ऑफ दिस प्रोलैप्स. तो आप आपकी जो कॉजेस सारी हैं वो सारी आप, हाँ ये जरूर होता है जैसे हम 1 2 3 करके पूछते हैं तो नंबर 1 पे हम वो चीज पूछते हैं जिसके चांसेस ज्यादा है. जैसे फायदा ने ज्यादा ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री पे एम्फसाइज किया, नंबर 2 पे इस पेशेंट में मेनोपॉजल वाली बात ज्यादा थी. फिर जाके चलो थर्ड या फोर्थ पे जाके आप कनेक्टिव टिश्यू का फॉर एक्सेट्रा एक्सेट्रा पूछ सकते हो. तो इसी तरह जिसमें आपको जो चीज जिसका जिससे ज्यादा लग रहे हैं वो आप पहले एम्फसाइज करते हो हिस्ट्री में, और जो नो नो वाली बातें हैं वो फिर बाद में एंड पे जाके कर लेते हैं. बट इट्स बेटर नॉट टू मिस एनीथिंग. ठीक है. और डॉक्टर जी
कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर के लिए हम यही पूछेंगे कि कोई इजी लेबर की तो हिस्ट्री नहीं है, कोई प्रेसिपिटेटेड लेबर. वो भी देन मल्टीपल जॉइंट पेन्स एंड देन इफ शी इज द नोन केस ऑफ, अब होता है ना किसी का डायग्नोसिस पहले का ही बना होता है तो अदरवाइज देयर इज नो अदर वे कि हम उससे ऐसे हिस्ट्री में डायग्नोस कर सकेंगे उसको कुछ है। अच्छा उसके बाद जो है, हाँ फैमिली हिस्ट्री आप पूछ सकते हो कि फैमिली हिस्ट्री ऑफ प्रोलैप्स है, तो उससे आपको थोड़ा अंदाजा हो जाता है कि फैमिली में प्रॉब्ली कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर था या फैमिली के अंदर प्रोलैप्स का दे देयर इज अ लिंक के फिर चांसेस बढ़ सकते हैं प्रोलैप्स के। एग्जामिनेशन के अंदर जब मैं बता रही थी कि जनरल फिजिकल वाज गुड बट स्पेसिफिक एग्जामिनेशन इज द थिंग जिसके ऊपर आपका पास फेल डिसाइड होगा। इट वाज गुड नॉट बैड, वो ऐसा नहीं था कि मैं कहूँ कि बहुत बुरा था। एग्जामिनेशन वाज फाइन। जो हमारा लोकल एग्जामिनेशन था व्हिच वाज द पेरिनियम एंड द प्रोलैप्स एंड ऑल दैट, आई होप यू ऑल नो द स्टेप्स ऑफ परफॉर्मिंग द प्रोलैप्स एग्जामिनेशन, वो भी हम एक दफा डिस्कस कर लेते हैं। डिस्क्राइब करने का स्टाइल बहुत अच्छा था, लेकिन एक चीज पे मुझे बहुत ज्यादा है वही अल्सर की डिस्क्रिप्शन। आपकी जी डिस्क्रिप्शन स्पेसिफिकली जो होती है ना किसी लिजन से रिलेटेड डिस्क्रिप्शन, वो ऐसी हो कि किसी को देखने की जरूरत ना पड़े कि उसको क्या है, वो आप बस अपने वर्ड्स में ही बता दो। इफ यू वांट टू एक्सप्लेन कि ये क्यूबिटस अल्सर ही था, तो फिर बस ऐसा खूबसूरत डिस्क्रिप्शन हो कि उसके बाद मुझे मरीज को भी ना देखने की जरूरत पड़े कल को कि मैं कहूँ कि मैंने जाके उसका, तो मुझे पता हो कि उसको क्या है। ठीक है, इट हैज टू बी दिस गुड। इसकी वजह क्या है, क्योंकि हमने अपनी डिस्क्रिप्शन में बताना है कि ये जो अल्सर है ये मेलिग्नेंट नहीं, बिना आंखों को देख के ही पता चल जाए कि ये जो लिजन है ये मेलिग्नेंट है या नहीं। उसके फीचर्स हम मेरा ख्याल है MBBS के लेवल से पढ़ते आ रहे हैं, ताकि बिकॉज वी शुड नॉट मिस नाउ ऑन एग्जामिनेशन एटलीस्ट के वो जो है क्या है उसका ना कि वो मेलिग्नेंट है या भी नहीं। मेलिग्नेंट वाले भी नो, अल्सर के जो लिजन होते हैं उसमें चांसेस होते हैं, ऑब्वियसली इट्स ब्लीड टू टच, इट हैज गॉट इररेगुलर सर्फेस, इट इज रेड इन कलर। ये जो जो कैंसरस सेल्स होते हैं ना उनकी प्रॉपर्टी होती है वो अनलिमिटेड किस्म की ग्रोथ करते हैं, इस वजह से उनका अपनी जगह से टूट जाने का चांस बहुत आसान होता है। आई एम जस्ट टेलिंग यू सो दैट, अब वो जैसे कहा करते थे, आई स्टिल रिमेम्बर टीचर्स हमारे, कि व्हेन व्हेन देयर इज अ लिजन ऑन फुट फॉर एग्जांपल, अगर किसी के पाँव पे आप कोई अल्सर देखो तो आपको देखते ही पता चले कि ये अल्सर क्या है, इज इट मेलिग्नेंट, इट्स जस्ट सिंपल बिनाइन टाइप ऑफ अल्सर, इट्स गैंग्रीनस, इट्स व्हाट, तो देर हैज टू बी सम फीचर्स जो आपको पता। एक तो उनकी ब्लड सप्लाई ज्यादा होती है, दूसरा उनको हाथ ही लगाए तो उनके टूट जाने का चांस बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि वो नॉर्मली ग्रोन अप ग्रोन सेल्स नहीं होते, वो बेस उनकी रूट स्ट्रांग नहीं होती ना, तो वो अपनी जगह से इजिली स्लफ ऑफ हो सकते हैं। और इसीलिए जब हम कहते हैं ब्लीड टू टच, इसका मतलब ये होता है कि ये कैंसरस के होने का बहुत ज्यादा चांस है, इरेगुलर होता है, वो स्मूथली ग्रोन ग्रोथ नहीं हुई होती वहां पे, उसके बॉर्डर्स इरेगुलर होते हैं, मार्क डिफरेंस होता है बिटवीन अ नॉर्मल एंड एबनॉर्मल एरिया, वो एकदम से इंटरमिंगल नहीं होता, जिस तरह हम कहते हैं ना कि इतना इट्स दिस मच डिफरेंट फ्रॉम द सराउंडिंग स्किन, तो वो ये कि बिकॉज वो इसके साथ इंटरमिंगल नहीं हो रहा होता, तो इट्स वेरी मच इजिली डिफरेंशिएटेड कि मेलिग्नेंसी कौन सी वाली है। जिस तरह हम सर्जरीज में भी देखते हैं हमें कुछ आइडिया हो जाता है कि इट्स मेलिग्नेंट और नॉट, तो इसी तरीके से जब व्हेन यू आर डिस्क्राइबिंग एन अल्सर यू हैव टू एक्सप्लेन द साइट, जो हम बातें करते हैं साइट साइज शेप सरफेस बॉर्डर कंपैरिजन विद द सराउंडिंग एरिया और ब्लीड टू टच है या नहीं, तो वो इस वजह से करते हैं। तो आपने कोई चीज मिस नहीं करनी। ठीक है, यू मिस्ड मेनी पॉइंट्स, आपने इसको इतना एम्फसाइज ही नहीं किया था जो कि मैं सुनना चाह रही थी, बिकॉज देखो आपकी डिस्क्रिप्शन से मतलब चल जाए कि ये सर्विक्स का केस नहीं है एटलीस्ट। ठीक है, ठीक तो वो मैम, आपने जी मैम ये जो होता है ना डिक्यूबिटस अल्सर भी तो ब्लीड टू टच होता है, तो हम ये टर्म तो बोलते हैं तो वो तो फिर सस्पिशियस नहीं हो जा रही थी। बट इट्स नॉट दैट रेड एंड दैट इरेगुलर एंड वो इतना इतनी स्लफ ऑफ नहीं हो रहा होता, इट मे बी ब्लीड टू टच, बट जो जो मेलिग्नेंट अल्सर होता है वो तो इतना ज्यादा ब्लीड टू टच होता है कि हाथ लगाते ही, मेलिग्नेंट अल्सर अभी इज ब्लीडिंग होती एक्चुअली है। वेरी फ्रेजाइल, ओके डिक्यूबिटस अल्सर इज नॉट एट ऑल फ्रेजाइल। ठीक जी है ना, जी दैट्स व्हाट आई एम टेलिंग टू यू, आई एम टेलिंग यू कि डिक्यूबिटस में, मैडम, हाँ सॉरी मैंने आपकी बात काटी मैडम, बोले नहीं, सॉरी मैडम, मैं ये मैंने अल्सर की टाइप्स
पता था कि आप ये पूछेंगे। मैंने डिफरेंट टाइप्स निकाले थे कि मार्जिन्स में क्या क्या होता है। तो मैम जो सिफिलिस का अल्सर होता है दैट इज विद पंच्ड आउट एजेस, और जो हाँ ट्यूबरकुलर अल्सर होता है दैट इज विद मतलब अंडरमाइंड एजेस, और फिर जो ठीक नियोप्लास्टिक होता है उसमें क्लियर कट लिखा होता है कि रोल्ड आउट एजेस विद ब्लडी डिस्चार्ज और हार्ड इन ड्यूरेशन। बट मुझे क्या डिक्यूबिटल अल्सर कहीं एजेस नहीं मिलेंगे कैसे होते हैं, तो मुझे नहीं समझ आई बात, थी। हम सबने देखा हुआ एक ब्लैंड सा अल्सर होता है, प्लेन से इसके एजेस होते हैं। देखो जो रोल्ड आउट एजेस, इतना ज्यादा स्पेसिफिक अगर आप हो तो विच इज वेरी वेरी गुड एंड वेरी इंप्रेसिव, बट यू डोंट रियली नीड टू बी दैट स्पेसिफिक। हमने ट्यूबरकुलस अल्सर हम देखते ही कमेंट करना बहुत मुश्किल है, एक्सेप्ट कि उसके अंदर ग्रैनुलोमा बना। वरना डिफरेंशिएटिंग अ ट्यूबरकुलस अल्सर फ्रॉम अ सिफिलिस अल्सर जो हमने ज्यादा देखा ही नहीं कभी, बड़ा मुश्किल हो जाए। और एक चीज और भी याद रखें कि रेयर थिंग एक्चुअली वेरी वेरी रेयरली इन एग्जाम, बल्कि ये रूल है कि दे नेवर हैपन इन एग्जाम। एग्जाम में कॉमन चीजें ही होंगी। अब सिफिलिस के अल्सर को बीच में लाने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। जी इवन के ट्यूबरकुलस अल्सर तो बहुत मुश्किल है, शायद ग्रैनुलोमा हमें नजर आ जाए। तो जी अल्सर जो है हमें, अब इस केस में बिकॉज प्रोलैप्स का है तो हमें डिक्यूबिटस को हम रूल आउट करेंगे, वरना तो हमने बिनाइन और मेलिग्नेंट को ही रूल आउट करना जी है। रफली अगर बात करें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ऑल यू नीड टू नो इज के मेलिग्नेंट और बिनाइन को कैसे डिफ्रेंशिएट करना है। और आपने हाँ डिक्यूबिटस हम सबने देखे हैं बहुत दफा, वेरी वेरी मच इजीली डिफ्रेंशिएटेड फ्रॉम मेलिग्नेंट अल्सर। उसके एक तो उस तरह से रोल्ड अप मार्जिन नहीं होते, ब्लैंड से ब्लेंडेड किस्म के मार्जिन होते हैं, कहीं कहीं ग्रेश सा एरिया भी होता है विच इज डेफिनेटली नॉट गैंग्रीनस। गैंग्रीनस तो बिल्कुल ही ब्लैक और रफ सा और डेड टिश्यू होता है ना, इट्स नॉट लाइक दैट, बट इट मे बी हीलिंग होता है, इस वजह से थोड़ा सा डार्किश कलर का होता है। जो मेलिग्नेंट अल्सर होता है उसमें कहीं भी हीलिंग आपका एरिया होता नहीं है, वो एक बिल्कुल फ्रेश फ्लेयर्ड अप और ग्रोइंग सॉर्ट ऑफ अल्सर होता है, ठीक है। तो यू कैन इजिली डिफरेंशिएट उससे। और सेकेंडली देन व्हेन वी टेक द पैप स्मीयर और वी कैन टेक द बायोप्सी एटसेट्रा, तो उससे भी डिफरेंशिएट हो जाएगा। तो वो आपको फिगर करने की उसमें वो बात नहीं है। हाँ एग्जामिनेशन में आप अगर उसे और ज्यादा एलेबोरेट कर लो तो उसे पता चल जाएगा कि आप क्या डिफरेंशिएट करना चाह रहे हैं जब आप डिस्क्राइब करोगे उसको ज्यादा, ठीक है। तो साइट के अंदर आपने एग्जैक्ट बता देना कि कितने सर्विक्स के ऊपर, जैसे 11 o'clock पोजीशन पे है, 6 o'clock पोजीशन पे है, और कितने सेंटीमीटर्स है, और वही सारी चीजें जो भी मैंने आपको बताई है। देन उसके बाद आपने एक छोटी सी बात की माइल्ड एंड टेरोसिन, वो कैसे देखी थी, कैसे? मैम सिम्स पोजीशन में मैम स्पॉन्ज होल्डिंग से मैम सिम्स पोजीशन पेशेंट की बना के, और स्पॉन्ज होल्डर एक सिम्स स्पेकुलम डाल के ठीक और है। लैब्स को आगे करके, और हाँ मैडम पीछे से उसको कहा था कि मैम वो सिम्स बाहर की तरफ लाई थी, और उसके साथ जो जितनी बाहर आई थी लाइक माइल्ड मॉडरेट और सिवियर में मैडम यही होता है कि कितने परसेंट वो नीचे कवर कर रही है। मैं तो इंटेरोसिन का पूछ रही हूँ, माइल्ड मॉडरेट से वेयर का तो मैंने कुछ पूछा। देखो मेरी बात सुनो, इंटेरोसिन विथ प्रोलैप्स में कमेंट कर देना अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारने के बराबर है, ठीक है। आई एम टेलिंग यू लिटिल टिप्स, क्योंकि ये छोटी छोटी बातें, क्योंकि प्रोलैप्स के पेशेंट में आपको ना बड़ा घबरा देते हैं कैंडिडेट को, और आपके फेल होने के बहुत ज्यादा चांसेस बढ़ा देते हैं। इंटेरोसिन एक बड़ा ही कॉन्ट्रोवर्शियल किस्म का टॉपिक है। हाउ डू यू सी इंटेरोसिन इन अ पेशेंट ड्यूरिंग एग्जामिनेशन इन एग्जाम, वो मैं आपको बताती हूँ। व्हेन यू आर एग्जामिनिंग अ पेशेंट, हाउ डू यू गेट दिस फाइंडिंग ऑफ इंटेरोसिन, उसका एक कॉन्सेप्ट है। बिल्कुल ठीक है, सिम्स पोजीशन, व्हाट इज दैट पोजीशन ऑफ द लेफ्ट लैटरल पोजीशन, बेसिकली विद अपर लेग अटैच टू द एब्डोमेन जो हम करते हैं, ठीक है ना। जब हम लैटरल पोजीशन फॉर प्रोलैप्स एग्जामिनेशन बनाते हैं वो वाली पोजीशन है, वो बना के जब हमने लिटाया पेशेंट को, उसके बाद हमने सिम्स स्पेक्युलम पोस्टीरियर वॉल में डाला और इंटीरियर वॉल पे हमने रखना होता है स्पंज होल्डिंग, ऐसे ही है ना। जी अभी हमने वापस नहीं लेके आना, वहां पे रखे रखे ही, यानी कि हमारा सिम्स भी वहीं पे है, स्पंज होल्डिंग भी वहीं पे है, पेशेंट को हम कहते हैं कफ करो। अगर उस टाइम पे हमारे सिम्स की टिप के ऊपर एक बल जाता है तो दैट इज इंटेरोसी, फिर हम आहिस्ता आहिस्ता वापस लेके आते हैं, ठीक है ना। फिर सिम्स स्पेक्युलम और स्पंज एंटीरियरली जो हमने स्पंज होल्डिंग स्पेक्युलम रखा होता है उसको हम आहिस्ता आहिस्ता वापस पुल बैक कर रहे होते हैं। जब जब हम पुल बैक कर रहे होते हैं
तब हम उसको पेशेंट को कह रहे होते हैं कि कफ करें, उस वक्त जो जो प्रोलैप्स आता है, विच मीन्स उस वक्त जो बल जाते हैं सिम्स के ऊपर, उसको हम कहते हैं रेक्टोसीन। तो दिस इज हाउ यू डिफरेंशिएट बिटवीन रेक्टोसीन एंड एंटेरोसीन। ठीक है, आई होप आप समझ में आ गए। यू हैव टू नो एग्जैक्टली व्हेन यू से दैट डॉक्टर अरूबा, ये जी दोबारा बस प्लीज रिपीट कर दें, जरूर एंटेरो और रेक्टोसील। जरूर। देखो एंटेरोसील, एंटेरोसील है क्या, लेट मी गिव यू अ कॉन्सेप्ट। एंटेरोसील इज एक्चुअली द प्रोलैप्स और इट्स अ हर्निया ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन इनसाइड वजाइना। एंड व्हाट इज रेक्टोसील, दैट्स अ हर्निया और प्रोलैप्स ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन इनसाइड वजाइना। ठीक है, एक ये छोटा सा कॉन्सेप्ट देने के लिए मैं बता रही हूँ। जो प्रोलैप्स होता है, पोस्टीरियर वॉल प्रोलैप्स, उसको हम ये कहते हैं कि पोस्टीरियर वॉल ऑफ वजाइना से इंटेस्टाइन आ गए हैं वजाइना में, बल्ज कर रहे हैं, वो है बेसिकली पोस्टीरियर वॉल प्रोलैप्स, जिसको नाम दिया गया एंटेरोसील और रेक्टोसील। एंटेरोसील होता है अपर पार्ट, अपर मोस्ट जो कि टिप ऑफ वजाइना के पास जाके, वो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का प्रोलैप्स। रेक्टोसील जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन का प्रोलैप्स होता है, जो कि लोअर पार्ट ऑफ वजाइना में होता है। तो जब हम डालते हैं एग्जामिन करने के लिए लेफ्ट लैटरल पोजीशन में पेशेंट को करके, जब हम एग्जामिन करते हैं प्रोलैप्स के पेशेंट को, सिम स्पेकुलम डालते हैं पोस्टीरियर वॉल में और स्पंज होल्डिंग को डालते हैं एंटीरियर वॉल में। और उस वक्त हमने अभी वापस पुल आउट नहीं करना, मैं आपको एग्जैक्ट वैसे स्टेप्स भी दोबारा से बताती हूँ शुरू से एग्जामिनेशन के, लेकिन अभी इसका वाला कॉन्सेप्ट ले लें। जब हम सिम्स और वो डाल के पेशेंट को कहते हैं कि कफ करें, पेशेंट कफ करता है, तो अगर तो जो सिम स्पेकुलम है उसकी टिप के ऊपर एक बल्ज अगर आता है उसके कफ करने से, तो दैट इज एंटेरोसील। ठीक है, जब उसके बाद हम आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकालते जाते हैं सिम स्पेकुलम और स्पंज होल्डिंग को, और साथ साथ पेशेंट से कहते हैं कि कफ करें, अब जो बल्ज आता है ना स्पेकुलम के ऊपर, दैट इज रेक्टोसील। ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एंटेरोसील जो है ना, वो अगेन एंटेरोसील, माई पेशेंट इज हैविंग एंटेरोसील, तो इट इज गोइंग टू चेंज योर केस। एंटेरोसील की तो ट्रीटमेंट ही और है। एक और छोटी सी टिप दे देती हूँ, एग्जाम के अंदर प्रोलैप्स के पेशेंट में रेक्टोसील और सिस्टोसील ही होगी। इट्स वेरी रेयर टू गेट एंटेरोसील इन अ पेशेंट हु इज हैविंग यूट्रोवेजाइनल प्रोलैप्स। हाँ, जो वॉल्ट प्रोलैप्स का पेशेंट है उसके अंदर एंटेरोसील जरूर होगी। आई होप अब आपको समझ में आया होगा इनका फर्क क्यों होगी वॉल्ट प्रोलैप्स के पेशेंट में। बिकॉज वॉल्ट, देखो यूट्रस से निकल के जब वॉल्ट भी बाहर आ गई, तो वॉल्ट ने अपने साथ टिप ऑफ वजाइना को, जहां से इंटेरोसील का बल जाना है, उसको तो निकाल कर लेके आना ही है। ठीक है ना, और जो यूट्रोवजाइनल प्रोलैप्स है, इसकी एक एग्जांपल आप यूं भी ले सकते हो कि जैसे दो दरख्त हैं, उसके बीच में एक झूला लगा हुआ है। ठीक है ना, जो दो दरख्त हैं वो एंटीरियर वजाइनल वॉल है, और पिछला दरख्त जो है वो पोस्टीरियर वजाइनल वॉल है। जो झूला है ना, वो जगह है जिसने यूट्रस और वजाइना को सपोर्ट किया हुआ है बेसिकली। ये एक्चुअली दिस कॉन्सेप्ट आर सो इम्पोर्टेंट, क्योंकि उसके बगैर आप ना बड़ा बुरा फंस सकते हो एग्जामिनेशन में और वो सारी चीजें। तो ये जो दो दरख्त हैं और बीच में झूला लगा हुआ है, वो जो झूला है उसमें उसमें वजाइना, उसके सेंटर में वजाइना, आई कैन नॉट ड्रॉ इट हेयर, आई विश के अगर कोई बोर्ड शोर्ड का कुछ सिस्टम हो तो मैं आपको ड्रॉ करके ज्यादा समझाती। तो जब आप उसको सेंटर में से, जब आप उसको बल जाएगा, यानी कि जहाँ पे यूट्रस और वजाइना है, राइट इन द सेंटर ऑफ दैट झूला है, और वो जब प्रोलैप्स आउट करेगा, तो वो डेफिनेटली अपनी एंटीरियर और पोस्टीरियर वॉल्स को भी लेके नीचे गिरेगा, राइट। यानी कि जो एंटीरियरली जिस दरख्त के साथ लगा हुआ है, पोस्टीरियरली जिस दरख्त के साथ लगा हुआ है, वो चीजें भी नीचे आएंगी। ठीक है, तो इनिशियली तो वो इतनी नीचे आएंगी कि रेक्टोसील होगी और सिस्टोसील होगी, लेकिन अगर फॉर एग्जाम्पल यूट्रस निकली हुई है और सिर्फ वॉल्ट है, और उस वॉल्ट ने ही नीचे आना है, तो वो उसने अपनी सारी चीजें ही लेके नीचे आना है, टिप के साथ इंटेरोसील को भी लेके आना है। तो इट इज नॉट पॉसिबल टू हैव एनी पेशेंट हु इज हैविंग वॉल्ट प्रोलैप्स बट नॉट हैविंग इंटेरोसील। वॉल्ट प्रोलैप्स वाला मरीज को इंटेरोसील होगी होगी, लेकिन यूट्रोवजाइनल प्रोलैप्स के अंदर इंटेरोसील होना थोड़ी सी रेयर बात है, स्पेशली सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स वाले पेशेंट। तो इसलिए इंटेरोसील बोलने से पहले अव्वल तो कोशिश करो कि एंटेरोसील बोले ही ना एग्जाम में, यूट्रोवजाइनल प्रोलैप्स। फ्रेंकली एग्जाम सिनेरियोज में अगर आप लोगों में से पहले कोई अपीयर हुआ है, तो इतनी उस वक्त आपके सेंसेस और एक एग्जाम का अपना ही फोबिया बना होता है, क्या डिग्री ऑफ प्रोलैप्स ही देखना मुश्किल हो जाता है, तो कौन एंटेरोसील और रेक्टोसील को सोचे। तो मुझे याद है कि जब डॉक्टर राशिद हमें पढ़ाया करते थे,
तो वो कहते होते थे कि यूट्रो वजाइनल प्रोलैप्स के अंदर अगर उस वक्त कुछ याद नहीं रहा ना बैठते हुए कि कौन सी डिग्री का प्रोलैप्स था तो सेकेंड डिग्री भूल गए, क्योंकि एवरी 90 मोर देन 90% पेशेंट्स आर हैविंग सेकेंड डिग्री। फर्स्ट डिग्री प्रोलैप्स वाला बेचारा तो वैसे हॉस्पिटल नहीं करता पेशेंट, सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स होते हैं सबको। थर्ड डिग्री वाला प्रेसिडेंशिया तो इतना क्लियर प्रेसिडेंशिया होता है, बट वो भी रेयर है, प्रेसिडेंशिया का होना भी एक रेयर का बात है। सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स इज समथिंग, अव्वल तो ऑब्वियसली डिग्री देखनी आनी चाहिए, वो भी मैं अभी डिस्कस कर लेती हूँ। लेकिन इफ यू कैन नॉट अंडरस्टैंड एग्जैक्टली, जैसे आई एम श्योर जो जो पहले क्लियर हो चुके हैं उन्हें एक्सपीरियंस होगा कि आप कई दफा जब बाहर जाके एग्जामिनर के सामने बैठ रहे होते हो तो आपको याद नहीं रहता कि मेरे मरीज का कौन सा डिग्री ऑफ प्रोलैप्स है। जस्ट इफ यू से सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स, क्योंकि होना ही उसको सेकेंड डिग्री है, थर्ड डिग्री तो वैसे भी इंसान को याद रह जाता है अगर आपने देखा कि वो थर्ड डिग्री था। सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स उसके बाद आपने उसका वो कर लेना है, उसके अंदर ऑब्वियसली सिस्टोसिल तो होगी होगी। खाली प्रोलैप्स क्या देना विदाउट सिस्टोसील इज नॉट पॉसिबल, अगेन वही दरख्त और झूले वाली मिसाल, जब झूला नीचे आएगा तो वो इंटीरियर वॉल क्यों नहीं लेके नीचे आएगा, वो डेफिनेटली लेके नीचे आएगा। इसीलिए जब हम कहते हैं किसी मरीज में वीएस एंटीरियर एंड पोस्टीरियर रिपेयर, ये हो ही नहीं सकता, अगेन वो झूला नीचे आया तो वो इंटीरियर वॉल क्यों नहीं लेके आएगा, इंटीरियर रिपेयर होएगी तो वो झूला वापस अपनी जगह पे जाएगा ना, ठीक है। तो इसलिए इंटीरियर पोस्टीरियर रिपेयर इज अ पार्ट ऑफ वजाइनल हिस्टेरेक्टमी एंड प्रोलैप्स। तो सिस्टोसील की बात कर लेनी है, और रेक्टोसील भी होगी। एंटेरोसील तो कोई बोलता ही नहीं यार प्रोलैप्स के केस में, ठीक है, एंटेरोसील वाला तो केस ही और होता है, और उसकी तो रिपेयर सर्जिकल रिपेयर ही और है ना। तो इस तरीके से, और अगर मैं आपको जल्दी से एक दफ़ा एग्जामिनेशन भी बता देती हूँ प्रोलैप्स का, बिकॉज एग्जाम के अंदर ये भी बहुत ज़्यादा इशू होता है, बाकी आई एम श्योर मैनेजमेंट वगैरह इतनी मुश्किल है नहीं, बट विल ट्राई टू कवर मैनेजमेंट एज वेल, ठीक है, अभी थोड़ा सा टाइम है हमारे पास। बहुत ही अच्छा फैजा ने एग्जामिनेशन बोला था एक्चुअली, वो तो छोटी छोटी जो बातें बीच में वो भी अगर ऐड हो जाए तो वही वाली बात है कि और भी अच्छा हो डॉक्टर जाता अरुबा, जी। मुझे ये पूछना था कि मतलब अगर थर्ड डिग्री यूवी प्रोलैप्स के आ जाते हैं, जैसे नॉर्मली हम लोग के वार्ड में तो एडमिट होते हैं, उसमें से अगर कोई एग्जामिनर हो आ सकता है, गया हाँ है, अगर उसमें एग्जामिनर आ गया बिल्कुल, तो डेफिनेटली उसे एंटीरोसील ही होगा होगा यस और यस बिल्कुल, जो थर्ड डिग्री प्रोलैप्स है उसके अंदर इंटेरोसील हो सकता है, बट अगेन नॉट डेफिनेटली, ठीक है, उसके अंदर बहुत ज्यादा जरूरी वाली बात होती नहीं। लेकिन यस उसके अंदर फिर भी आप इंटेरोसील बोलो, मेजोरिटी ऑफ द केसेस हैविंग थर्ड डिग्री प्रोलैप्स विल हैव इंटेरोसील, बट अगेन वॉल्ट प्रोलैप्स में इंटेरोसील मिस कर देना ज्यादा नहीं बात है। थर्ड डिग्री प्रोलैप्स में भी यस, बट उसके अंदर यू विल लुक फॉर इट ऑल्सो, अगर आपको एग्जाम में मिल गई है तो बोल दो, नहीं मिल रही तो जरूरी नहीं है कि आप उसमें इंटेरोसील जरूर बोलो। अच्छा, अगर ना हमें जिसे ना समझ में आए, ऑफ कोर्स हमें समझ में नहीं आएगी एग्जाम में अगर जल्दी जल्दी में, तो फिर हम क्या बोले, द एंटीरोसील वाज नॉट अप्रिशिएटेड, ऐसे बोल दे। बोलने की जरूरत ही नहीं है। थर्ड डिग्री प्रोलैप्स विद माइल्ड या मॉडरेट या जितना भी आपको सिस्टोसील लग रही है, मॉडरेट सिस्टोसील एंड मॉडरेट रेक्टोसील, इनका तो नाम लेना ही नहीं ना प्रोलैप्स में, अच्छा एक्सेप्ट यू फाइंड इट, ओके ओके, फिर ठीक है ना। अगर एग्जामिनर कहे कि डिडंट यू फाइंड दैट, फिर कहना नो आई कुड नॉट अप्रिशिएट इट, आई कुडंट सी एनी बल्ज एट द टिप ऑफ माय सेम स्पेक्युलम व्हेन आई आस्क्ड हर टू पार्क, ओके ठीक हाउएवर आई कुड सी द बल्ज व्हेन आई ब्रॉट इट आउट ऑफ द ऑस, ठीक। ठीक है ना। मैडम एक चीज और हाँ पूछनी थी, जी पेशेंट से कफ कितनी दफा करवानी है, क्योंकि बास एग्जामिनर इस पे भी एनॉय होते हैं कि आप बहुत ज्यादा कफ करवा रहे हैं उसको। देखो, देर इज नॉट ऑब्वियसली, अब ये कोई नंबर तो नहीं कि कहीं के 2 से ज्यादा बार कफ करा लिया, तो एक्चुअली ये सारी आपकी रेपो है पेशेंट के साथ, आप उसके साथ कितने अच्छी तरीके से चल रहे हो, उसके साथ आपने कितनी ज्यादा दोस्ती कर ली है, अगर तो आपके उसके साथ अच्छी रेपो बन गई है जो कि बन जानी चाहिए, हिस्ट्री से ही बन जानी चाहिए, तो वो आपके साथ कितनी कोऑपरेटिव है। पेशेंट्स बेचारे तो को तो आप क्या कहो, वो तो हर चीज करने को तैयार हो जाते हैं। अगर कफ का ऑब्वियसली देखो, एंटेरोसीन रेक्टोसीन देखने में एक आधी कफ से ज्यादा की तो जरूरत ही नहीं पड़ती, एक कफ करा दूसरी कफ में आप सिम्स बाहर निकाल लेते हो तो। लेकिन अगर आपके उसके साथ रेपो अच्छी नहीं बनी हुई, अगर कफ में भी अगर नखरे कर रही है तो वो तो एक से दूसरी कफ में भी एग्जामिनर को बुरा लगेगा। तो ये तो आपका सारा रिलेशनशिप है जो आपने डेवलप करना है एग्जाम उसमें पेशेंट के साथ, ठीक है ना। तो वो कितना आप उसे कंफर्टेबल रखते हो, उसके बाद ऑब्वियसली आपने स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस देखने के लिए भी कफ करानी है, तो वो भी बड़ा इम्पोर्टेंट बात आ जाती है। तो
डॉक्टर रूबर, पंच होल्डर हम सर्विक्स पे रखते हैं या इंटीरियर वॉल पे रखते हैं? सर्विक्स को नहीं पुश करते हम? देखो इंटीरियर वॉल पे रखते हैं वेरी फ्रेंकली, उस तरीके से हमारा जो लेफ्ट लेटरल पोजीशन करके एग्जामिन करने का मकसद होता है ना, वो ज्यादा तो होता है पोस्टीरियर वॉल प्रोलैप्स को नोट करने का। जो इंटीरियर वॉल प्रोलैप्स है वो ज्यादा तो पता चलता है डॉर्सल पोजीशन में, लेकिन फिर भी जो स्पंज होल्डिंग हम रखते हैं उसको हम इंटीरियरली पूरी इंटीरियर वॉल पे रखते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसको भी वापस लेके आते हैं, और इंटीरियर अगर बल्ज करता है आपके स्पंज होल्डिंग के ऊपर तो वो सिस्टोसील होता है। लेकिन फिर भी मुझे तो ऐसा लगता है कि जब आप डॉर्सल पोजिशन करते हो उसमें आपको ज्यादा अप्रिशिएट होता है कि उसके अंदर इंटीरियर सिस्टोसील कितनी है। ओके मैम, ठीक है ना। अच्छा, तो हाउ डू यू एग्जामिन पेशेंट ऑफ प्रोलैप्स? फैजा ने अच्छा एग्जामिनेशन बताया, इसका मतलब है कि फैजा को एटलीस्ट एग्जामिन करना आता होगा, बट अगेन इतना ज्यादा प्रैक्टिस करना पड़ता है ना एग्जाम में जाने से पहले प्रोलैप्स, एक आई डोंट नो व्हाई हमारे वक्त पर बहुत ही ज्यादा फोबिया होता था, क्योंकि हमारे वक्त अभी थोड़े से ना एग्जामिनर्स कुछ पुराने भी ज्यादा होते थे और नए कम कम आ रहे थे, तो उसमें ये होता था कि वो थोड़ा सा होता ना कि एक भी गलती इधर से उधर हो गई तो बस वहीं पर रोक दिया एग्जाम और एटसेट्रा एटसेट्रा। अब अच्छी बात ये है कि एग्जामिनर जरा ज्यादा ब्रॉड माइंडेड है, ऐसे ये भी हो जाता है कि चलो थोड़ी बहुत ऊपर नीचे स्टेप हो भी गया तो अगर अगर कैंडिडेट को कॉन्सेप्ट अच्छा है तो बहुत आगे चल जाती है और बहुत ही अच्छे तरीके और निकल भी आए हैं, बिकॉज ऑब्वियसली इन्हीं एग्जामिनर्स ने जब देखा है कि पेशेंट के जो कैंडिडेट्स हैं वो फंस रहे हैं प्रोलैप्स के एग्जामिनेशन में, तो उन्होंने बड़े अच्छे वे आउट भी निकाल लिए जो बड़े अच्छे कोर्सेज में भी बताए जाते हैं कि अगर आपका ये ना हो तो आप किस तरह सिनेरियो को फेस कर सकते हो। क्योंकि देखो एक बात तो है, जो मर्जी कर लो, मुझे तो ये लगता है कि एग्जाम के अंदर अगर आप पेशेंट एग्जामिन नहीं करके आए ना, पेल्विक एग्जामिनेशन नहीं करके आए, यू कैन नॉट पास योर, यू शुड नॉट पास योर एग्जाम। कोई भी वजह हो गई है, भाई मरीज ने नहीं माना, मरीज ने इनकार कर दिया, मरीज वाज नॉट कोऑपरेटिव, ये तो कोई बात ही नहीं। दूसरी चीज क्या, एक क्लिनिक में मरीज आएगा और मरीज ने कोऑपरेट नहीं किया तो क्या आप उसका एग्जामिनेशन नहीं करो? तो फिर आप मैनेज मतलब क्या डायग्नोसिस क्या बनेगा? दूसरी चीज ये कि अगर आप कोई चीज प्रोलैप्स बाहर ही नहीं निकला, मान से पता चलेगा कि उसको था भी कि नहीं था या क्या था, मतलब आई थिंक एक्सेप्ट कि अगर आप बहुत ही कोई अच्छे तरीके से आप उस अपने अपने वाइवे को ले जाओ तो ठीक है। मैंने लोगों को पास होते भी देखे बगैर एग्जामिन होते, ऐसी बात नहीं है, बट अगेन अजीब सी बात है, यू शुड एग्जामिन योर पेशेंट। अपने अपना इस तरह की कंडीशन होनी चाहिए कि आप एग्जामिन कर सको। उसमें करना क्या है, देखो जो प्रोलैप्स का पेशेंट है ना, अब उसका एक एक कॉन्फ्लिक्ट बड़ा पहले बहुत ज्यादा होता था, अब थोड़ा कम हो गया ये कॉन्फ्लिक्ट होना कि भाई डॉर्सल से शुरू करनी है एग्जामिनेशन की पोजीशन या फिर जैसे फायजा ने बताया सेम्स पोजीशन। फ्रेंकली अगर मेरे से पूछो, आई लाइक टू स्टार्ट एग्जामिनिंग सच पेशेंट इन सेम्स पोजिशन मोर। मुझे लगता है कि ये बहुत कन्वीनियंट है एग्जामिन करने वाले, यानी डॉक्टर के लिए इट इज वेरी कन्वीनियंट, पेशेंट के लिए दोनों तरीके अनकंफर्टेबल है, उसका मैं क्या कहूँ। लेकिन ऑब्वियसली जो एग्जामिन कर रहा है उसके लिए इसलिए बेहतर है, 50% केसेस में तो प्रोलैप्स ही बाहर नहीं आता एग्जाम में, मरीज एडमिटेड होते हैं हफ्ते से, उनकी पैकिंग जो स्पेशली ये वाला केस जैसे अल्सर वाले इसकी पैकिंग हो रही होगी, इस तरह का प्रोलैप्स नहीं निकलता जितना मर्जी कफ करा लो। फिर कहते हैं मरीज को स्क्वेटिंग पोजिशन में बिठाओ, भाई क्यों बिठाओ मरीज को स्क्वेटिंग? आई डोंट लाइक इट। एक खातून है, तीन दो एग्जामिनर पीछे बैठे हैं, कोऑर्डिनेटर दुनिया जहान वहां फिर रहा है, आप उसका आप उसकी हिस्ट्री ड्यूरिंग हिस्ट्री आप उसको स्क्वेटिंग, मतलब अगले के कोई रिस्पेक्ट भी तो है ना। तो आई डोंट रियली इनकरेज दिस थिंग, कोई जरूरत नहीं होती, मेक हर फील कंफर्टेबल उसे हिस्ट्री लेके जब आप एग्जामिन भी। हाँ आप उसे कफ करा सकते हैं, आप उसे कह सकते हो कि किस तरीके से बाहर निकलता है, इफ यू कैन डेमोन्स्ट्रेट या व्हाटएवर, बट अगर नहीं निकल रहा तो सिम्स पोजिशन का ये फायदा है कि जब आपने उसको सिम्स में लटाया है तो आराम से उसका सिम्स स्पेकुलम डाल के आप टेनेकुलम से सर्विक्स पकड़ के उसका बाहर पुल आउट कर दो, क्योंकि देखो उसके अंदर पेन नहीं होती इतनी। अगर आप आपने पेशेंट को कंफर्टेबल और उसको आराम से बताते हो कि एक चुटकी जैसी दर्द होगी, इससे ज्यादा दर्द नहीं होगी, और उसको बड़े आराम से पकड़ के बाहर निकाल लेते हो। कॉपर्टी भी तो हम रखते हैं ओपीडी में, इससे ज्यादा पेनफुल तरीके से रखते हैं, ठीक है ना। तो इस वजह से आप बड़े आराम से उसको पकड़ के निकाल सकते हो और एंड देन यू कैन स्टार्ट एग्जामिनिंग द पेशेंट। वो कैसे करना बताती हूँ, डॉर्सल पोजीशन में अगर आपका सर्विक्स बाहर नहीं आ रहा,
ये प्रोलैप्स नहीं डेमोन्स्ट्रेट हो रहा, तो फिर देर इज नो वे कि आप डॉर्सल पोजिशन में प्रोलैप्स डेमोन्स्ट्रेट कर सको, तो फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है उसकी डिग्री और वो सारा कुछ देखना। इसलिए सिम स्पेकुलम से स्टार्ट करना बहुत जरूरी है। तो इफ यू स्टार्ट ऑफ विद द सिम स्पेकुलम सिम्स पोजिशन फर्स्ट, तो वही उसकी सिम पोजिशन बना के उसको जब एक्सपोज किया हुआ है उसका ऊपर से शीट भी डाल के लाइट एक्सपोजर सारा करके आप पहले उसको कफ कराओगे, नहीं निकला सर्विक्स बाहर लाके, देन यू स्टार्ट एग्जामिनिंग इंस्पेक्शन करोगे वल्वा की इंस्पेक्शन, वजाइनल वॉल्स विल बी लाइंड आउटसाइड एंड यू विल सी लाइंग आउटसाइड। आप सर्विक्स की वही सारी इंस्पेक्शन करोगे कि इट्स नॉर्मल लुकिंग और नॉट नॉर्मल लुकिंग, यू विल इंस्पेक्ट द अल्सर, देन इमीडिएटली एट दैट टाइम यू विल टेक द पैप स्मियर। ठीक है, पैप स्मियर लेके आप उसकी डिग्री ऑफ प्रोलैप्स चेक कर लोगे और फिर अच्छी तरह अपने हाथों पे जेल लगा के, बिकॉज शी इज अ मेनोपॉजल पेशेंट, अगर आप इसको जेल नहीं लगा के करोगे बहुत पेनफुल एग्जामिनेशन हो जाएगा। आप हाथों पे जेल लगा के उसको फिर एक दफा रिड्यूस करोगे प्रोलैप्स, उसके बाद अपने सिम स्पेकुलम पे जेल लगा के और स्पंज होल्डिंग पे लगा के फिर आप उसके इंटेरोसील और रेक्टोसील डेमोन्स्ट्रेट करोगे, फिर आप उसको स्ट्रेट करके डॉर्सल पोजिशन बनवाओगे। डॉर्सल पोजिशन के अंदर देन यू विल फर्स्ट डू व्हाट, यू विल डू दिस डेमोन्स्ट्रेट स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस। उसको आप पहले एग्जामिनर को दिखाने के लिए पूछोगे कि आपने यूरिन कप क्या था लास्ट, ब्लैडर एम्प्टी है या नहीं, और फिर आप उसका खांसी करवाओगे और जो कि डेफिनेटली ब्लैडर एम्प्टी होएगा और वो उसका यूरिन नहीं डेमोन्स्ट्रेट नहीं होगा। इस केस में कहते हैं कि अगर उस टाइम पे स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस डेमोन्स्ट्रेट हो तो एक बोनीज टेस्ट होता है, यानी आप हल्का सा उसके वजाइना में हाथ डाल के उसका जो है नेक ऑफ ब्लैडर को हल्का सा एलिवेट करते हो एंड देन यू आस्क पेशेंट टू कफ अगेन, और फिर आप देखते हो कि उसका इनकॉन्टिनेंस है या नहीं। इससे पता चलता है कि जब नेक ऑफ ब्लैडर एलिवेट होके वापस अपनी पोजिशन पे जा रही है तो स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस ठीक हो गया। इससे ये पता चलता है कि प्रोलैप्स इज द कॉज फॉर हर स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस, और इन अदर वर्ड्स इफ लेटर ऑन इफ यू डू सम सर्जरी एंड यू अप्लाई केली सूचर देन देयर आर मैक्सिमम चांसेस ऑफ सक्सेस इन दैट प्रोसीजर। ठीक है, तो वो उसको रीइंफोर्स करने के लिए होता है। फिर एनी वेज देन स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस डेमोन्स्ट्रेट करने के बाद फिर आप उसकी आराम से बाय मैनुअल एग्जामिनेशन कर लेते हैं। ठीक है, अगर फॉर एग्जाम्पल इफ यू गेट एन एग्जामिनर, जो कि आजकल के जमाने में थोड़ा सा इसलिए कम हो रहा है क्योंकि दो एग्जामिनर्स होते हैं, अगर एक एग्जामिनर को सिम्स में पसंद है तो एक को डॉर्सल में तो बात कवर हो जाती है। पहले हम लोगों के टाइम पे होता था कि डॉर्सल में पसंद किया जाता था एंड वी हैड टू कन्विंस द एग्जामिनर कि मैंने क्यों सिम्स से स्टार्ट किया, लेकिन बहरहाल अब काफी बट स्टिल इफ यू गेट एन एग्जामिनर जो कहे कि जैसे आपने सिम्स पोजीशन बनाया है और वो कहे कि व्हाट आर यू डूइंग, व्हाई यू नॉट स्टार्टिंग इट इन डॉर्सल पोजीशन, तो यू हैव टू बी वेरी वेरी कॉन्फिडेंट। आपने प्रैक्टिस दोनों तरीकों से की है कि डॉर्सल से स्टार्ट, उसका तरीका भी मैं आपको बताती हूँ कि डॉर्सल से स्टार्ट करना है तो रिफ्लेक्सेस बने हो, सिम्स से स्टार्ट करना है तो रिफ्लेक्सेस बने। वेरी फ्रेंकली एग्जाम सिनेरियो ऐसे आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट में, लेकिन जो एक एक दफा क्लियर हो चुके हैं, दे नो एग्जैक्टली कि एग्जाम सिनेरियो ऐसे कि बंदा तो कहे कि 50 दफा मैंने डॉर्सल में एग्जामिन किया और 50 दफा मैंने सिम्स में एग्जामिन किया, और फिर ही आप इतने कॉन्फिडेंट हो सकते हो कि आप आंखों में आंखें डाल के एग्जामिनर से कह सको कि ऑल राइट मैडम दिस विल नॉट मेक एनी डिफरेंस, हाउ एवर फॉर यू आई कैन स्टार्ट in dorsal position as well, ठीक है ना। लेकिन इतना कॉन्फिडेंस तब आ सकता है कि जब आपको पता है कि पोजिशन में आप कोई गलती नहीं करने वाले, तभी आप इस तरह कह सकते हो कि फर्क तो कोई नहीं पड़ता कि मैं सिम से करूँ या डॉर्सल से करूँ, बट फॉर यू ओनली आई कैन स्टार्ट इन डॉर्सल पोजिशन। और फिर उसमें क्या करोगे, अगर डॉर्सल पोजिशन में है तो ऑब्वियसली अगेन कफ करा के, अगर इतने लकी हो के वो पहले से ही बाहर है प्रोलैप्स, तो फिर यू विल एग्जामिन सर्विक्स, यू विल टेक द पैप्स में, यू विल चेक द डिग्री ऑफ प्रोलैप्स, अपने अच्छी तरह जेल लगा के फिंगर्स में यू रिड्यूस द मास एंड देन आस्क हर टू डू कफ सो एज टू चेक द स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस एंड देन यू डू बाय मैनुअल एग्जामिनेशन एंड देन एट द एंड यू आस्क हर टू लाइन द सिम्स मॉडिफाइड सिम्स पोजीशन एंड देन यू डू द वही इंटरसील प्रोसीजर डेमोंस्ट्रेशन। ठीक है ना, फिर उसमें ये होगा। लेकिन ये है कि प्रैक्टिस दोनों में करो, बट इट्स ऑलवेज बेटर टू स्टार्ट ऑफ विद सिम्स पोजीशन। उसकी रीजन मैंने आपको बता दी है कि वो यही है एज आई टोल्ड यू बिफोर कि अगर सर्विक पहले पड़ा हुआ तो वो आप आराम से टेनेकुलम लगा के निकाल सकते हो और कोई माइंड नहीं करता। उसमें फिर बार बार बताऊंगी कि रेपो शुरू से बहुत अच्छी हो आपके पेशेंट के साथ, तो वो हर हर चीज अलाउ कर देते हैं। ठीक है, अच्छा दूसरी चीज ये कि
जैसे जो एग्जामिनेशन फाइजर ने बताया था बहुत अच्छे तरीके से बताया था, जब आप जब बता भी रहे हो तो लैब्स का एग्जामिनेशन एग्जाम में जो बताना है ना वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप बताते हुए भी कुछ मिस ना करो. तो उसके अंदर इसी तरह जैसे फैजा ने भी बताया कि वल्वा वजाइना नॉर्मल लुकिंग, वो सारा कुछ जिस तरह आप हर मरीज में बोलते हो कि नो डिस्चार्ज या नो ब्लड या हायर डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल, वो सारा कुछ करके देन देर इज अ मैस कमिंग आउट ऑफ वजाइना. अब इस मैस की डीडी आपके माइंड में होनी चाहिए. इट कैन बी पॉलिप, इट कैन बी सम फाइब्रॉइड विच इज सबम्यूकोसल फाइब्रॉइड विच इज नाउ प्रोट्रूडिंग आउट, एंड इट कैन इवन बी वेरी रेयरली इन्वर्जन. And it can be collapsed as well. Then how are you going to differentiate? आप कहोगे कि there is a mass lying outside outside vagina, outside vulva, and I can see cervix. And if cervix is lying outside, cervix lying outside is a definition of uterovaginal collapse. ठीक है ना? When you say that I can see cervix lying outside vagina, it means it's uterovaginal collapse. तो फिर इसलिए आप कहोगे कि there is a second degree uterovaginal collapse because I can see cervix lying outside vagina. Then you can comment of on the cervix. और फिर पैप्स में टेकन और वो सारा कुछ जैसे भी फायजा ने बोला था बहुत अच्छे तरीके से बोला था. बट आई जस्ट वॉन्टेड यू टू नो कि आपको पता हो कि ये क्यों प्रोलैप्स है, क्योंकि सर्विक्स बाहर था इस वजह से. तो इसी वही आप सारा इंस्पेक्शन का बोलोगे, वल्वा वजाइना का बोल दोगे, उसके बाद आप कहोगे कि यूट्रोवजाइनल प्रोलैप्स बिकॉज सर्विक्स इज लाइंग आउटसाइड. फिर आप उसके बाद सर्विक्स के ऊपर सारा कॉमेंट करोगे. फिर आप स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की डेमोन्स्ट्रेशन पर कॉमेंट करोगे. And then you will comment that it's a second degree uterovaginal prolapse with moderate cystocele and tetrocele. Or then a bimanual examination. You forgot. You forgot. It's not antiverted or retroverted. So it's obvious that the prolapse uterus always retroverted. Because all the ligaments that have kept the uterus antiverted have all laxed. So uterus goes back. So it's retroverted. Okay. आई होप एग्जामिनेशन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रही है. तो फिर आप अभी क्वेश्चन कर लो, फिर हम आगे चलेंगे. हम सर्वाइकल एलोंगेशन से कैसे डिफरेंशिएट करना है? किससे? सर्वाइकल एलोंगेशन. सर्वाइकल एलोंगेशन वाला जो क्वेश्चन है ना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसके अंदर आपको एक तो देखो सर्विक्स की नॉर्मल लेंथ कितनी होती है, तकरीबन 3 सेंटीमीटर ऑन एवरेज, राइट? और पोस्ट मेनोपॉजल के अंदर आप उससे भी लंबी कर लो. उससे आपको अपनी फिंगर के ऊपर मेजरमेंट का अंदाजा होना चाहिए कि यहाँ तक मेरी जो है ना नॉर्मल सर्विक्स आनी चाहिए. तो व्हेन यू डू बायमैनुअल एग्जामिनेशन यू विल सी कि आप उसका सर्विक्स कितना, एट टाइम्स प्रोलैप्स भी होता है विद सर्वाइकल एलोंगेशन और एट टाइम्स यूट्रस वेल सपोर्टेड होती है एंड देयर इज ओनली सर्वाइकल एलोंगेशन. तो ये आपको फिर डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए विद द मेजरमेंट ऑन योर फिंगर्स. आपको पता होना चाहिए 1 इंच इतना बनता है, 2.5 मेरी इतनी लंबी फिंगर है, इतने सेंटीमीटर मेरी इतनी लंबी फिंगर है, यहाँ तक का सर्विक्स जो है ना ये नॉर्मल है फॉर एग्जाम्पल. और फिर आप उसकी जब पीवी कर रहे होते तो आपको पता चल जाता है. ठीक है, जी डॉक्टर, ये पूछना था कि जो डिक्यूबिटस अल्सर होता है नॉर्मली हम उससे सीए सर्विक्स से डिफरेंशिएट करते हैं, राइट? तो फिर वो सारी चीजें हम लोग क्लिनिकली बता देंगे. अगर इन केस अगर पेशेंट को रिस्क फैक्टर्स नहीं है सीए सर्विक्स के, ठीक है, तो हम वही और सारे बेनाइन फीचर्स भी हमने एग्जामिनेशन में बता दी, तो फिर मतलब ऐसा तो नहीं होगा ना कि हम कहेंगे कि आई विल टेक बायोप्सी ऑफ दैट, नहीं ऐसा तो नहीं बोलेंगे ना, हम यही कहेंगे कि पेशेंट डज नॉट हैव रिस्क करेंगे देखो इस पहले पेशेंट के भी हम मैनेजमेंट में आने वाले हैं, उसके अंदर हम सारा डिस्कस करेंगे एक्चुअली. लेकिन अभी थोड़ा सा रफली बता देती हूँ कि इसका जो फर्स्ट स्टेप ऑफ मैनेजमेंट है, जैसे मैंने फाइजर से पूछा था, वो पैप स्मीयर और एंडोमेट्रियल सैंपलिंग है, राइट? तो वो किस तरीके, वो सारा अगर वो सब कुछ क्लियर आ जाता है तो एंड यू कैन सी दैट इट्स अ डिक्यूबिटस अल्सर जो कि पैकिंग से इम्प्रूव भी कर गया है, तो डेफिनेटली यू डोंट नीड नीड अ बायोप्सी. बट if you are taking endometrial sampling under GA, then there is no harm that you take a biopsy from here as well. Okay, even without GA, मैं इसलिए भी बहुत जल्दी मैं बता रही हूँ because हमने इसकी management discuss करनी है. मैं roughly आपको बता देती हूँ. देखो इस patient के अंदर जिसके अंदर ulcer है और जिसके अंदर postmenopausal bleeding है, तो उसके इसमें तो खैर पैप्स में तो लिया ही, इसके अलावा इसके अंदर endometrial sampling भी important है. If you are doing endometrial sampling under GA, then you will definitely take a biopsy
from this answer as well. If you are doing just doing PIPEL and you have planned not to do it under GA, then you can even take punch biopsy as well, but you don't need it if pap smear is normal and you can see it's a decubitus ulcer which is healing with packing. Exactly. मैम एग्जामिनेशन के लिए जब हमने पेशेंट को एक्सपोज कर लिया है उसका हम पैप्स में रहने लगे, एग्जामिनेशन से पहले हमने अपनी ट्रे रेडी की हुई है, अब स्लाइड्स पड़ी नहीं है, ग्लव्स हमने पहने हुए, उसको पैप्स में लेके हमने उसके ऊपर लगा दिया, अब उसको फिक्स करने के लिए हम एग्जामिनर को कह सकते हैं कि मैम प्लीज फिक्स दिस? नहीं. या व्हाट शुड वी डू? बिकॉज़ मुझे काफी प्रॉब्लम हुई थी इस चीज में कि हमें ग्लव्स डाल के फिक्स करके फिर दोबारा ग्लव्स नहीं, ग्लव्स प्रॉब्लम हो रही है, उसे पकड़ के कर लो फिक्स. देखो मेरी बात सुनो, इतना भी क्या, देखो आपको स्टरलाइजेशन का मसला बाय मैनुअल करते हुए इसलिए परेशानी हो रही है. यस मैम, जी मैम, कि मतलब अपने पेशेंट का दोनों हाथों पे ग्लव्स पहने में वो आपने उसके ऊपर लगा दिए स्लाइड पे, उसके बाद आपने उसको अगर अपने वो स्प्रे बॉटल को हाथ पे उसको करते हो, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, जो हम पेल्विक एग्जामिनेशन जो करते हैं एग्जाम का, इज इट लाइक अ वेरी स्टरलाइज्ड एग्जामिनेशन? आर वी लाइक सपोज्ड टू डू इट यू वेरी स्टरल? नो, नॉट एट ऑल. यू डोंट नीड, हम तो प्लास्टिक वाले ग्लव्स पहन के नहीं कर लेते होते ओपीडीज में या लेबर रूम में पेल्विक. उसके लिए क्या स्टरलाइज का? जी मैम हम करते हैं जी, उसके लिए स्टरलाइज ग्लव्स तो हम प्रेग्नेंट में बट स्टरलाइज ग्लव्स पहनते हैं. इजंट दैट सो? हाँ, अगर कोई लीकिंग वाला मरीज है उसके अंदर अगर आपने करना है स्पेकुलम एग्जामिनेशन तो उसके अंदर हम कहते हैं स्टरलाइज स्पेकुलम एग्जामिनेशन. अगर एक बॉटल पकड़ के फिक्स कर दी एंड देन यू डू पेल्विक एग्जामिनेशन तो ये कोई, आप कौन सा वहां डीएनसी कर रहे हो, आप कौन सा वहां कोई कॉपर टी रख रहे हो? अगर आप वहां प्रोसीजर करो, यस कॉपर टी, डीएनसी, एमवीए, इवन बायोप्सी, पिपेल, दीज आर प्रोसीजर्स व्हिच नीड के जिसके अंदर हर चीज स्टरलाइज्ड हो. योर स्पेकुलम शुड बी वेरी मच स्टरलाइज्ड, योर हैंड्स, योर आपके वो जो प्लास्टिक वाले ग्लव्स खोले जाते हैं स्टरलाइज्ड ग्लव्स वो खोले जाए. आई एम श्योर जो एग्जाम में भी गत्ते वाले ग्लव्स ही पड़े होते हैं, आई डोंट रिमेम्बर कि वहाँ पे वो दूसरे वाले खुलते हैं या वो गत्ते, मेरा ख्याल है वो गत्ते वाले ग्लव्स होते हैं जो कि खोल के तो किया जाता है वो जो डब्बे के अंदर होते हैं. तो आपने, हाँ अगर आप राइट हैंड से नहीं करना चाहते बिकॉज राइट हैंड से आपने बाय मैनुअल के लिए वजाइनल उसमें करना है, हाथ इंसर्ट करना है, यू कैन डू, आप अपने स्प्रे कर दो. Okay. इतना वो होने वाली होती है, यू शुड बी वेरी वेरी क्लियर कि आपको कहाँ स्टरलाइजेशन चाहिए और कहाँ थोड़ी सी आप इधर उधर कर सकते हो स्टरलाइजेशन को. मैडम मैं एक शायद मैं एक्चुअली फोबिया शायद फोबिया की बात नहीं है, अगर प्री टर्म में एग्जाम या फिर जो ओपीडी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री टर्म में पेल्विक करनी पड़ गई है. हाँ ओपीडी में तो मुझे याद है कि वो तो ओपीडी में तो प्लास्टिक वाले पॉलिथीन ग्लव्स पड़े थे तो रबर ग्लव्स चढ़ाते थे जिससे पेल्विक एग्जामिनेशन हो जाता था. जी ठीक है ना, तो वो इस वजह से रिकमेंडेड है. थैंक यू सो मच. ठीक है जी मैम. डॉक्टर थैंक यू सो मच मैम. डॉक्टर अरुबा कैन यू हियर मी? जी जी. डॉक्टर आपने सिम्स स्पेकुलम में तो हमें बता दिया कि अगर यूट्रस बाहर नहीं आ रहा प्रोलैप्स तो उसे होल्ड करके निकाल लें, लेकिन अगर हम डोर्सल पोजीशन में एग्जामिन करें जैसे मैंने अभी पेशेंट का था तो उस वक्त अगर डोर्सल पोजीशन में एग्जामिन करें और यूट्रस बाहर नहीं आया तो फिर हमने क्या करना है? फिर नहीं ना आ सकता, इसीलिए बता रही हूँ कि सिम्स इसलिए बेहतर है क्योंकि उसमें चांस है कि आप यूट्रस खुद से निकाल सकते हो बाहर. अगर डॉर्सल पोजीशन में है तो फिर देयर इज नो वे कि आप यूट्रस एक्सेप्ट कि आप उसे खांसी शांसी कराओ और कुछ जोर लगवाओ के शायद वो निकाल दे. डॉर्सल में अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो उसमें यूट्रस निकालना बहुत मुश्किल काम है, है ही नहीं, मतलब आप उसमें नहीं आप निकाल सकते, उसमें आता ही नहीं है मैडम. और पेशेंट ने ये हिस्ट्री दी होती है कि मेरा तो बिल्कुल बाहर पड़ा है सब कुछ, और जब हम उसकी वजह उसकी पैकिंग हो रही होती है या वो एक घंटे से वहां बेड पे लेटी होती है बेचारी, वो जो एग्जाम का जब होता है और वो आप फिर हिस्ट्री लेते हो और वो उससे पहले के वो पेशेंट्स लेटे होते हैं वहाँ काउच के ऊपर और वो उसका यूट्रस ही अंदर गया होता है और फिर ऊपर से पैकिंग्स हो रही होती हैं और फिर जब आप आते हो उसके पास
आई थिंक आप सब प्रैक्टिस करो सिम्स पोजीशन से, लेफ्ट लैटरल से स्टार्ट करने की प्रैक्टिस करें, ताकि अगर वो अंदर है तो आप आराम से उसका, कोई भी माइंड नहीं करता। एक पेशेंट को आपने बताया हो कि हल्की सी आपको चुटकी जैसी दर्द होगी, लेकिन ये बहुत जरूरी है आपके मुआयने के लिए, और आपकी एक अच्छी रेपो बनी हो पेशेंट के साथ, वो आपको करने देती है। थोड़ा सा हल्का सा उसको होगा, लेकिन ऑब्वियसली क्योंकि आपने से अच्छा काउंसिल किया होगा, वो एग्जामिनर भी देखे, आप आराम से उसे निकाल के अपना टेनेकुलम साइड पे रखो, सिम्स उस टाइम के लिए बाहर साइड पे रखो, उसे एग्जामिन करो, पैप्स में लो और वो आगे सारे एग्जामिन करो। अगर आप डॉर्सल से शुरू करोगे तो यूट्रस निकालना नहीं थे हो सकता पॉसिबल मैम। तो फिर सिम्स में डाल के, जैसे हाँ आप बता रही हैं कि पहले जो है ना सिम्स में डाल के आप पहले हम वो चेक करेंगे रेक्टोसील। सिम्स के अंदर तो पहले आप यूट्रस बाहर निकालोगे ना, सर्विक्स बाहर आपके पड़ा होगा वजाइना से बाहर, तो आप पहले पैप्स में लोगे ना इंस्पेक्शन के बाद। नहीं मैडम, जैसे एक पेशेंट का प्रोलैप्स बाहर नहीं आया था ना, तो जैसे हम सिम्स पोजीशन से स्टार्ट करेंगे, तो पहले हम उसका वो अंदर ही होगा ना, तो पहले हम उसका रेक्टोसील और एंटेरोसील चेक करेंगे, उसके बाद हाँ। बाहर निकालेंगे उसको। नहीं, पहले उसे बाहर निकालेंगे, उसको पैप्स में लेंगे, उसकी इंस्पेक्शन करेंगे, फिर जेल लगा के अच्छी तरह उसको रिड्यूस करेंगे, उसके बाद एंटेरोसिन रेप्टोसिन देखेंगे। अच्छा ठीक। अब मैडम ये बताइएगा कि जो पॉप क्यू है क्लासिफिकेशन, उसके हवाले से करना बताना है एग्जामिनर को एग्जामिनेशन। खुद से ना बताना, अगर एग्जामिनर आपसे पूछे कि पॉप क्यू के हिसाब से क्या है तो फिर आप बता सकते हो, ठीक है ठीक लेकिन है। वो इस तरह नहीं पूछते कि पॉप क्यू, वो ज्यादातर फिर पॉप क्यू अलग से ड्रॉ करके पूछते, सही ठीक वो है। फिर मैंने आई थिंक मैं दोबारा शेयर कर लूंगी, वैसे मैंने ग्रुप में शेयर भी किया था, तो वो ड्रॉइंग उसी से, बिकॉज वो ऐसे में मसला ये होता है कि पॉप क्यू जैसे शॉस के अंदर भी पूरी दी नहीं हुई, मतलब वो एक अजीब सी दी है कम्प्लीट सी, तो जी लेकिन ये है कि वो जो मैंने आपको शेयर किया था मैंने वो कम्प्लीट है। अच्छी नहीं दी हुई। हाँ वो मैंने शेयर किया था ग्रुप में, मैं इसी ग्रुप में दोबारा भेज दूंगी, बस वो ओके दो मैडम, तस्वीरें हैं वो याद कर लो। ठीक है डॉक्टर मैडम। रूबा। हेलो जी जी डॉक्टर रूबा, एक क्वेश्चन है कि अगर प्रोलैप्स बाहर नहीं आ रहा और को मतलब जो आप एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जितना टाइम होता है उसमें आपने कोशिश कर ली है, एंड यू जस्ट रजिस्टर सिस्टोसील एंड रेक्टोसील, नो प्रोलैप्स, तो हम ये बता सकते हैं एग्जामिनर को एट दिस टाइम आई कैन नॉट सी, लेकिन पेशेंट की स्ट्रॉन्ग हिस्ट्री एंटेरोसिल की बताती भी है कि उसने बहुत ज्यादा पैकिंग करवाई है पिछले एक माह से, उसकी पैकिंग हो रही है बोली जा रहे हैं। रेक्टोसील एंड सिस्टोसील, ठीक तो है अब वो एग्जामिनर ने पूछा कि इज इट पॉसिबल दैट देयर इज नो प्रोलैप्स और ओनली सर्वाइकल एलॉन्गेशन एंड यू विल हैव मार्क्स सिस्टोसील एंड रेक्टोसील, इज इट पॉसिबल? क्या कह रहे हो एग्जामिनर पूछा कि क्या पॉसिबल है के आप के प्रोलैप्स नहीं है बट सिस्टोसील है और रेक्टोसील है। वो तो फिर आपका केस थोड़ा और हो जाएगा। पॉसिबल तो है क्यों नहीं पॉसिबल, पॉसिबल पॉसिबल है नहीं, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है डॉक्टर रूबा कि एक वजाइनल वॉल ओवरऑल वीकनेस है, तो कोई भी मतलब प्रोलैप्स ना हो, फर्स्ट डिग्री भी ना हो, सेकंड डिग्री तो बिल्कुल भी वो नहीं था डेमोंस्ट्रेबल, लेकिन उसकी मार्क्स सिस्टोसील थी रेक्टोसील थी, तो कहीं ना कहीं तो एपिकल या जो जो होना तो वॉल है वो भी चाहिए, तो फेशियल डिफेक्ट होता है, एटलीस्ट फर्स्ट तो ये डिग्री तो होगा, लेकिन ये भी है कि फर्स्ट डिग्री कई दफा वो अप्रिशिएट ही नहीं करी होती पेशेंट, और एग्जाम के अंदर अगर आपको मिला ही नहीं है बट यू कैन फाइंड, और कई दफा जो डिग्री के अंदर अगर इंटीरियर कम्प्लीट करना तो अगर फॉर एग्जाम्पल डिलीवरी के दौरान उसको हो गया है इंटीरियर वॉल वीकनेस हो गया पोस्टीरियर वॉल, तो इंटीरियर वॉल अलग से सिस्टोसील कैन बी देयर विदाउट प्रोलैप्स, एंड वो जो दूसरा है क्या कहते हैं रेक्टोसील कैन बी देयर विदाउट प्रोलैप्स, बिल्कुल होता है जो मल्टीपैरस पेशेंट्स होती हैं उसके अंदर हो सकते हैं, और लेकिन मेजोरिटी ऑफ द केसेस में एटलीस्ट फर्स्ट डिग्री प्रोलैप्स जरूर होगा यूट्राइन, लेकिन जब इंटीरियर वॉल वीकनेस या पोस्टीरियर वॉल वीकनेस होती है तो फिर देखो अगेन वही बात बताऊंगी कि एंटीरियरली या पोस्टीरियरली, ये जो पोस्टीरियर हम रेक्टोसील कहते हैं वो पोस्टीरियर वॉल वीकनेस है जिसकी वजह से इंटेस्टाइन हर्निएट आउट कर जाते हैं, तो जब ट्रॉमा के अंदर वजाइनल वॉल वीकनेस होगी तो रेक्टम हर्निएट आउट कर सकता है, इवन यूट्रस वेल सपोर्टेड भी हो, और यूट्रस जो है वो यूट्राइन सपोर्ट्स जो है वो सिर्फ वजाइनल वॉल्स नहीं है, वो ऊपर से राउंड लिगामेंट्स
और ब्रॉड लिगमेंट और वो सपोर्ट्स भी है. तो इंटीरियर वॉल या पोस्टीरियर वॉल वीकनेस डज नॉट रियली मीन के यूट्रस हैज टू कम डाउन एज वेल ऑल ऑफ द टाइम्स. हाउएवर इफ यूट्रस इज कमिंग आउट देन इंटीरियर एंड पोस्टीरियर वॉल्स विल आल्सो बी कमिंग डाउन. ठीक है ना डॉक्टर रूबा? एंटीरियर वॉल की सपोर्ट में प्यूबो सर्वाइकल लिगामेंट होगा ना और प्यूबो यूरेथ्रल लिगामेंट. इंटीरियरली जब अगर इंटेरोसील है तो उसकी सपोर्ट जो होगी वो रेक्टोवजाइनल फेशिया जाएगी. बिल्कुल रेक्टोसील में भी और इंटेरोसील में दोनों में रेक्टोवजाइनल फेशिया. और अगर किसी का सिर्फ लिवेटर इंजर है डैमेज है तो उसमें भी सिस्टोसील और रेक्टोसील हो सकता है ना, क्योंकि वो भी पार्ट ऑफ द लिवेटर एनाल सपोर्ट कर रहा होता है यूरेथ्रा को. यस एंड दिस इज व्हाट हैपेंस इन नॉर्मल डिलीवरी. सही ठीक है बिल्कुल गुड. ठीक है सो आई होप कि एग्जामिनेशन तो हमने काफी डिस्कस कर लिया, इसकी इन्वेस्टिगेशन जल्दी से कर लेते हैं. मैडम बस एक लास्ट मैडम, ये तो ओल्ड पेशेंट है ना, अगर यंग पेशेंट हो और हमने उसको कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट देनी है और हमने चेक करना है कि पेशेंट की सक्सेसफुल होगी या नहीं, तो जो लेवेटर मसल टोन की बात करते हैं कुछ एग्जामिनर्स पूछते भी हैं कि कैसे चेक करेंगे, मैडम उसके बारे में थोड़ा सा बता देंगी कि हम कुछ चेक करते हैं? कोई भी नहीं, वो तो पेल्विक फ्लोर है, उसकी टोन का आप कैसे करोगे चेक? हाँ ये जरूर होता है कि एक बोनीज टेस्ट होता है, वो इंटीरियर वही जो मैंने आपको भी एग्जामिनेशन में बताया था कि जब आप उसको स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस डेमोंस्ट्रेट करते हो तो आप उसकी नेक ऑफ ब्लैडर को हल्का सा वजाइना में टू फिंगर्स डाल के एलिवेट करते हो ताकि वो वापस अपनी जगह पे चला जाए, क्योंकि स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस का जो मैकेनिज्म है होप के वो आप लोगों को पता भी होगा, वो तो खैर यूरोगाइनी की बात आ जाती है कि जो नेक ऑफ ब्लैडर है वो डिसेंड डाउन कर जाती है फ्रॉम द एब्डोमेन. तो उसमें ये उसमें जब आप उसको हल्का सा एलिवेट करते हो तो वो स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस ठीक हो जाती है. तो प्रॉबेबली हाँ, उसके अलावा देयर इज नो अदर स्टेप जो कर सकते हो. ठीक है मैडम, ठीक है ना जी. और कुछ? बस मैडम, मैडम इसकी इन्वेस्टिगेशंस में बाकी सब कुछ तो ठीक था, आर एच फैक्टर एच बी सी बी सी टी एल सारा कुछ मैम नॉर्मल था, सब कुछ नॉर्मल था. अल्ट्रासाउंड भी इसका ठीक था. अल्ट्रासाउंड में मैम इसकी ना एंडोमेट्रियल थिकनेस, ऑल्दो इसकी एंडोमेट्रियल थिकनेस 7 mm थी, और मैम इसकी ना पार्पल सैम्पलिंग हुई हुई थी और उसमें एटिपिकल हाइपरप्लेसिया आया हुआ था. देखा बदल ही गया केस. जी इसलिए तो मैडम ये बड़ी लंबी डिस्कशन है. एक्चुअली द थिंग इज आई रियली वांट टू डिस्कस इन्वेस्टिगेशन आल्सो इन डिटेल इन दिस पेशेंट. ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन है, इसकी तो इन्वेस्टिगेशन से ही आगे शायद डिस्कशन ना चले. बेसलाइन तो चलो ठीक है, एंड ऑल ऑफ अस शुड नो एग्जैक्टली कि बेसलाइन में क्या क्या मांगना है. अभी भी जस्ट थोड़ा सा टाइम कम रह गया है, इस वजह से मैं जरा जल्दी से स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन में चले जाते हैं. इसके अंदर ऑब्वियसली यू विल आस्क फॉर पैप्स में, यू विल आस्क फॉर इफ एनी papal sampling is done or any endometrial sampling done, and you will ask for if any if need if you think because you have examined also ki aapko biopsy ki zarurat hai ya nahi. ab mujhe ye batao ki pehle ultrasound mein kya mangenge ma'am? I will ask for abdominal pelvic ultrasound for any uterine pathology, myometrial endometrial pathology, endometrial thickness, any fluid in the endometrial cavity, for any necro pathology and any mass abdomen with the status of the ureter and bladder along with kidney status. ठीक है मैडम, मैं हाँ ब्लड में किन बॉम्बी मारती हैं इनपे. किडनी किधर से आ गई पेल्विक स्टोन में मैडम? कोई पेल्विक मैं तो मैडम कोई पेल्विक सॉरी कोई एब्डोमिनल मास हो सकता है जिसकी वजह से, ऑल्दो के सिम्टम्स नहीं थे और एब्डोमिनल एग्जामिनेशन पे भी कुछ नहीं था, लेकिन मैडम प्रोलैप्स की कॉज के लिए हम एब्डोमिनल मास को रूल आउट नहीं करेंगे. नहीं एब्डोमिनल नहीं मांगने की जरूरत. इफ यू डोंट फाइंड एनी एब्डोमिनल मास इन योर एग्जामिनेशन तो हर यूट्रोवजाइनल प्रोलैप्स में यू डोंट नीड टू गेट एन एब्डोमिनल एग्जामिनेशन एब्डोमिनल स्कैन डन. ठीक है, बहुत ही आपको फोकस्ड किस्म की इन्वेस्टिगेशन मांगनी है, इधर उधर की मांगेंगे तो वो फिर आपका गलत हो जाएगा बहुत ज्यादा. एक तो ना तो अल्ट्रासाउंड वालों के पास इतना फालतू टाइम है कि वो हर मरीज में एब्डोमिनल स्कैन, यू हैव टू नो एग्जैक्टली कि आपने किस में क्या करना है. बिल्कुल ठीक, पहले अल्ट्रासाउंड कराएंगे आपने बहुत अच्छा मांगा, लेकिन अगेन उसमें कोई एक्स्ट्रा बोंगिया नहीं मांगी ना. व्हाट डू यू मीन बाय फ्लूइड इन द एंडोमेट्रियम कैविटी, किसके अंदर होता है फ्लूइड?
आपने एंडोमेट्रियल थिकनेस मांगनी है, आपने उसकी रेगुलरिटी ऑफ द एंडोमेट्रियम मांगना है, एंडोमेट्रियम मायोमेट्रियल इकोटेक्सचर मांगना है, मायोमेट्रियल पैथोलॉजी मांगनी है, एडोमेक्सियल पैथोलॉजी मांगनी है, चलो फ्लूइड इंप्योरिटी की बात करनी है वो भी करने की जरूरत नहीं है, लेकिन वो लेकिन फ्लूइड एंड एंडोमेट्रियल कैविटी वाली बात बिल्कुल ठीक नहीं है। उसके बाद हाँ ये कह सकते हो कि KU भी करा लो बिकॉज इट्स अ सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स, तो हाइड्रोनेफ्रोसिस या उसके लिए आप KU भी जरूर करा लेते होते हो कि चलो सेकेंड डिग्री प्रोलैप्स है तो KU भी, अगर KU भी नॉर्मल है ठीक है, अगर नहीं नॉर्मल तो हम RFTs भी इस तरह के पेशेंट में करा लेते होते हैं, ठीक है, तो ये आप करा लोगे। उसके बाद जो है अच्छा अल्ट्रासाउंड का आपने कर लिया, और क्या हम मांगेंगे, बेसलाइन और अल्ट्रासाउंड हो गई। डॉक्टर रूबा, इसमें जैसे ये पोस्ट मेनोपॉजल भी हमसे सस्पेक्ट करे ब्लीडिंग के साथ, तो हम इसमें TVS करके मांगेंगे कि डायरेक्ट पेल्विस, क्योंकि हमारा कंसर्न थिकनेस पे आ गया ना। या बताओ किसमें TVS मांगते हैं, किसमें पेल्विक स्कैन मांगते हैं? हम TVS उसी में मांगते हैं जिसमें इनसाइड ऑफ द पेल्विस हो, यूट्रस व्हिच इज नॉट एब्डोमिनली, और हम इस ठीक जवाब है तो फिर हम इसमें TVS ही मांगते। हाँ तो TVS हर एक में पे रही है बिकॉज इट्स शी इज विद पोस्ट मेनोपॉज़ल ब्लीडिंग, बिकॉज ये आपको अब्डोमिनली कुछ मिला नहीं तो आप TVS मांग लो, लेकिन एट टाइम अगर आप सिर्फ पेल्विक स्कैन भी कह लोगे ना तो बात फिर, लेकिन TVS जरा ज्यादा बेहतर हो जाता है। कई दफा होता है ना आपको वेरियन पैथोलॉजी से की सस्पिशन है बट आपको एब्डोमेन पे नहीं मिला एंड यू हैव टू बी वेरी मच स्पेसिफिक, तो फिर आप कहते हो कि TVS के कहीं और ओवेरियन मास के कोई भी फीचर रह ना जाए, बट इसके अंदर अगर आपने खाली पेल्विक भी मांग लिया तो इतना बड़ा वो नहीं है, लेकिन TVS इज मोर स्पेसिफिक, बहुत ज्यादा अच्छा जवाब हो जाता है, ठीक है ना, अब पता हो कि किसमें TVS मांगना है किसमें पेल्विक स्कैन, ठीक है। और KUB स्कैन तो सब में नहीं ना मांगना, इसमें KUB स्कैन अल्ट्रासाउंड KUB जो इसमें नहीं मांगना, सब पेशेंट्स में तो नहीं मांगना है मैम। मसलन सबका क्या मतलब, यूवी प्रोलैप्स जिनमें सिम्टम्स नहीं, जिनमें आपने हर सेकंड डिग्री एंड बियॉन्ड प्रोलैप्स में KUB मांगना। ओके थैंक यू, है ना, सेकंड डिग्री एंड बियॉन्ड प्रोलैप्स में KUB मांगना है हाइड्रोनेफ्रोसिस को रूल आउट करने के लिए। अच्छा और क्या मांगेंगे मैडम, एंडोमेट्रियल सैंपलिंग तो मुझे पहले नहीं पता होगी, ये तो मुझे अभी इस पेशेंट की पता है, इसलिए अगर वो नहीं, दे हमें क्या पता, चलो मरीज को क्या पता, प्रिपेल करते हुए तो उसे पता ही नहीं चला होगा उसका प्रिपेल हो गया, आपने एनी केस आपने मांगना पैप्स में मैडम, वो तो मांगनी मैडम, मैं रिजल्ट की अकॉर्डिंगली कह रही हूँ, एंडोमेट्रियल सैंपलिंग मांगनी है। नहीं नहीं रिजल्ट तो आपने बता दिया, अभी तो हमें पता ही नहीं उसका क्या रिजल्ट है मैडम, चेस्ट एक्सरे और ECG मांगूंगी पेशेंट की। चलो वो तो आपकी मर्जी है, मांग लो ठीक है। और मैडम मेरे जहन में तो यही इन्वेस्टिगेशंस है, यही मैंने लिखी थी पेशेंट की, और कुछ मांगना सिस्टोमेट्री मांगोगे कि नहीं, सबट्रैक्टिव सिस्टोमेट्री मैडम, मैं यूरिन आरी कराऊंगी और यूरिन आरी पे अगर इन्फेक्शन है पसल्स हैं तो मैं उसको ट्रीट करूंगी, और मैं कहूंगी कि ये अगर इसको वैसे तो मैडम पेशेंट को ना स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस अर्जेंसी ये सिम्टम्स नहीं थी, तो मैं इसको जस्टिफाई कर सकती हूँ कि क्योंकि मेरे पेशेंट को ऐसे सिम्टम्स नहीं है, और मोस्ट प्रोबेबली अगर उसको प्रेजेंटिंग सिम्टम्स हैं भी सही तो वो इस प्रोलैप्स की वजह से हैं, और अगर UTI आ जाता है यूरिनरी में तो उसकी वजह से तो मैं इसको ट्रीट करूंगी ठीक हो जाएगा, बट अगर नहीं ठीक होती और पेशेंट को सिम्टम्स नहीं है तो मांगोगे या नहीं, यस और नो, पेशेंट को यूरिनरी सिम्टम्स नहीं है जैसे कि आपका ये पेशेंट था तो उसके अंदर आप मांगोगे या नहीं मांगोगे सिस्टोमेट्री, यस और नो? मैडम फंसने वाली बात है, मुझे तो लगता है कि ये इतना स्ट्रांग ग्रुप नहीं। नो, सो योर आंसर इज नो राइट जी, नो। अगर सिम्टम्स हैं तो स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस का, वो कहती है खांसी होती है तो फिर इनकॉन्टिनेंस होती है, फिर भी मैडम मैं उसको जस्टिफाई करूंगी कि वो प्रोलैप्स की वजह से है, प्रोलैप्स मैं रिड्यूस कर दूंगी अगर, तो फिर नहीं अगर प्रोलैप्स अगर पेस्ट्री से रिड्यूस करके या पैकिंग से उसके सिम्टम्स रिजॉल्व हो जाते हैं तो मैं यही कहूंगी कि इट इज ड्यू टू दिस, और मैं पहले यही करूंगी, फिर भी मैं काम है कि पैस्ट्री से तो शायद ठीक है, लेकिन पैकिंग से भी ठीक है, हो सकते हैं ठीक, लेकिन द थिंग इज कि अगर किसी कोई पेशेंट को यूरिनरी सिम्टम्स होते हैं ना स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस या अक्सर उनको साथ में अर्ज भी होती है, तो इट्स ऑलवेज बेटर टू गेट द सबट्रैक्टेड सिस्टोमेट्री डन, ठीक है मैडम, ठीक है ना।
अगर पेशेंट ने यूरिनरी मसाइल का नाम ले लिया तो वो उसमें आपको यूरोडायनेमिक्स की जरूरत पड़ जाएगी, बिकॉज ऐसा ना हो कि उसे अर्ज इनकॉन्टिनेंस हो और आप उसको सर्जरी के उस पर सहारे पे लेके चलते जाओ और बाद में उल्टा उसके मसाइल बढ़ जाए, तो फिर यू हैव टू बी वेरी वेरी क्लियर कि उसको मसला क्या है और आपने क्या करना है. तो टू बी मोर सेफ इन एग्जाम इट्स बेटर इफ शी इज हैविंग यूरिनरी सिम्टम्स इज बेटर टू गेट दिस प्रैक्टिस टू मीट डन. डॉक्टर रुबा, उससे पहले हम उसे ब्लैडर ट्रेनिंग एडवाइस कर सकते हैं ट्रायल ऑफ 6 वीक्स के लिए और लास्ट के लिए वेरिफिकेशन. वो तो ऑब्वियसली देखो वी हैव टू पे यूटीआई, वी हैव टू डू सो मेनी अदर थिंग्स बिफोर वी गो अहेड विद एनीथिंग. उससे पहले तो हम एकदम से प्रैक्टिस स्ट्रोमेट्री पे आएंगे नहीं, बट मैं ये चीज मैम अगर अकेली स्ट्रेस हो, स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस हो, उसमें भी हम फिर मांगेंगे स्ट्रोमेट्री. देखो वैसे तो मांग लेना चाहिए कि यू हैव टू बी मोर क्लियर कि उसको वाकई स्ट्रेस है, साथ में अर्ज नहीं है, या फिर उसके सिम्टम्स को कंफर्म करने के लिए. मसला ये है कि हर जगह ये फैसिलिटी है नहीं या फिर वेरी बहुत एक्सपेंसिव. मसला यहाँ आता है तो फिर हम इस तरीके से जस्टिफाई कर लेते हैं कि बिकॉज शी इज हैविंग द स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस और बोनी टेस्ट से भी वो ठीक हो रहा है और फिर पैसरी से भी ठीक हो रहा है या फिर रिड्यूस करके मैथ उसका ये स्ट्रेस ठीक हो रहा है, तो फिर आई डोंट रियली नीड टू गेट इनटू ऑल दैट एक्सपेंसिव थिंग. लेकिन ये है कि अगर आपके पास फैसिलिटी है तो जैसे अगर अगर आप आजकल होता है कि नहीं बहुत आसान होता था फ्रैक्चर सिस्टोमेट्री कराना पेशेंट्स का, तो वो एक डिपार्टमेंट नीचे ही होता था. तो उसमें ये है कि अगर सिम्टम्स हैं पेशेंट को यूरिनरी, तो फिर अगर आप उसके अंदर करा लो तो वो ज्यादा बेहतर होता है. क्योंकि मैम इस थोड़ा अगर हम इस तरह से लेके चलेंगे, हम उस एग्जामिनेटर से फर्स्ट गो में जो इन्वेस्टिगेशंस हमने लिए वो हम ले लें, उसके बाद कि जैसे हम माय फर्दर इन्वेस्टिगेशंस विल बी बेस्ड ऑन माय मतलब इस तरह से करके जब मैनेजमेंट शुरू करें उसमें हम उनसे डिस्कस कर लें, क्योंकि समटाइम्स बहुत ज्यादा एग्जामिनर अनॉयड हो जाते हैं. फर्दर इन्वेस्टिगेशन बेस्ड ऑन नथिंग. यूं कर लो, यूं डिसाइड कर लेते हैं कि अगर तो सिर्फ स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस है पेशेंट को और उसको अर्ज बिल्कुल भी नहीं है, तो फिर तो आप ठीक है अपनी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन में बेशक ना मांगो, बट इफ शी इज हैविंग अर्ज इन कॉन्फिडेंस तो फिर यू हैव टू गेट इट डन. यस मैम, मिक्स्ड के लिए या अर्ज के लिए तो हमने करनी है. जी मैडम, थैंक यू सो मच. यू कैन गेट इट डन. स्ट्रेस में यू कैन जस्टिफाई इट इजीली कि आप क्यों नहीं करा रहे हो इस वजह से, और सेकेंडली है कि लाहौर में तो वैसे वाकई और आई एम श्योर हर सिटी में उतने इजीली अवेलेबल नहीं है कि आप कहो कि फ्रीली अवेलेबल हो, और उसके अलावा ये कि पेशेंट को काफ़ी टाइम चाहिए ये कराने के लिए, तो इतना आसान टेस्ट भी नहीं है ना, पूरा एक सेटअप होता है इसके लिए. तो इट्स तो फिर आप सिर्फ स्ट्रेस विद प्रोलैप्स में जस्टिफाई कर सकते हो, बट इफ मिक्सड इनकॉन्टिनेंस है तो उसके अंदर मिस करोगे इन्वेस्टिगेशन तो वो गलत हो जाएगा. मैडम, ब्लैडर डायरी का कोई रोल है? हम पेशेंट को कह सकते हैं कि यहाँ पे हम एक्सप्लेन करते हैं कि हम 3 डेज के लिए देख लेंगे कि उसके सिम्टम्स. देखो, उन चक्रों में पढ़ना बड़ा मुश्किल काम है. उसके अंदर फिर ये है कि वो दिन आप तब अवेल करोगे जब आपको कोई कॉज मिल ना रही हो. आपके पास प्रोलैप्स की कॉज है और आपके पास स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस है, तो फिर क्या आप ब्लैडर डायरी और किन मसलों में पढ़े? ठीक है मैम. प्रोलैप्स वाले पेशेंट पढ़ने की जरूरत है, उसकी मैनेजमेंट अभी हम डिस्कस कर लेते हैं. आई थिंक एक्चुअली इसके अंदर थोड़ी सी कर लेते हैं फिर इसके जो सर्जिकल सारे प्रोसीजर्स हैं वो भी बड़ी डिटेल में डिस्कस होने वाले हैं विद कॉन्सेप्ट. वो मेरे ख्याल है फिर हम अगली क्लास में कर लेंगे मैनचेस्टर और सेक्टर्स माइनस वो सारा कुछ ना. ये सारे सिनेरियोस बना के हम करें. इट्स नॉट ओनली वीएच एंड एपी रिपेयर, एक्चुअली ये कंप्लीट पूरा टॉपिक है ना कि अगर किसी ने कंजर्वेटिव करना है, यूट्रस को बचाते हुए करना है तो क्या करना है और वो सारा कुछ. अभी यूरिन की बात कर रहे हैं तो यूरिन ही से रिलेटेड मैं बता देती हूँ जल्दी से कि इसके अंदर पेशेंट का जब आप इन्वेस्टिगेशंस मांगोगे तो उसके अंदर डेफिनेटली यूटीआई का देगा ना एग्जामिनर. एग्जामिनर विल गिव यू मेनी पासेस इन द बिकॉज एवरी प्रोलैप्स पेशेंट हैज गॉट यूरिन इन्फेक्शन. और वो क्यों होती है यूरिन की इन्फेक्शन? बिकॉज उसका रेजिडुअल यूरिन वॉल्यूम बहुत ज्यादा होता है, और जब रेजिडुअल यूरिन वॉल्यूम वॉल्यूम ज्यादा होगा तो उसके अंदर आप उसके अंदर एंटीबायोटिक्स भी टाइम काम नहीं करती है. यूरिन रेजिडुअल वॉल्यूम अंदर रह रहा है, यूरिन ठीक तरह पूरी तरह एम्प्टी नहीं हो रहा ना ब्लैडर, जो वो यूरिन पास कर रही है और उसका ब्लैडर तो अंदर जो यूरिन है वो एक एक, एक कल्चर मीडियम है फॉर द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, तो इसलिए बार बार यूटीआई हो रहा होता. तो एक रिलैप्स के पेशेंट में जब आप उसको यूटीआई ट्रीट करने के लिए बार बार एंटीबायोटिक्स दोगे
तो वो ट्रीट नहीं होगा. यू हैव टू रिड्यूस द प्रोलैप्स फर्स्ट ताकि उसके नेक ऑफ ब्लैडर की पोजिशन ठीक हो और उसकी एम्प्टिंग ऑफ ब्लैडर कम्प्लीट हो. तो उसके लिए फिर आप पैकिंग करोगे या फिर आप उसके पैसरी रखोगे ताकि ना सिर्फ उसका अल्सर ट्रीट हो बल्कि उसके यूरिन की इन्फेक्शन भी ट्रीट हो. एंड देन यू गेट टू नो एग्जैक्टली कि शी इज नॉट एक्चुअली हैविंग मिक्स्ड इनकॉन्टिनेंस बट इट वाज जस्ट द स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस व्हिच वाज देयर. तो इसलिए यू डू नॉट नीड द यूरोडायनेमिक्स सिस्टोमेट्री. ठीक है ना. आई होप आपको मेरी बात यू गॉट माई पॉइंट. अगर नहीं समझ आया तो मुझे बताओ, मैं फिर रिपीट करती हूँ. मैम ये वाली बात दोबारा बता दीजिए जो ये भी एंड में बात आपने बोली है ना कि हम क्यों नहीं मांग मतलब जरूरत नहीं पड़ेगी. मैं ये कह रही हूँ कि देखो जो प्रोलैप्स वाला पेशेंट है उसके अंदर नेक ऑफ ब्लैडर भी नीचे आई होती है और उसकी जो एम्प्टिंग ऑफ ब्लैडर है वो पूरी तरह नहीं हो रही होती. जब एम्प्टिंग ऑफ ब्लैडर नहीं होगी तो रेजिडुअल वॉल्यूम ऑफ यूरिन काफी ज्यादा रह जाएगा और उसके अंदर वो एक कल्चर मीडियम होता है फॉर बैक्टीरिया. इसलिए बार बार रिकरिंग यूटीआई हो रहा होता है पेशेंट के अंदर और एंटीबायोटिक्स भी काम नहीं कर रही होती. उसकी वजह से फ्रीक्वेंसी अर्जेंसी नॉक्टूरिया एक्सक्यूज मी जो कि सिम्टम्स हैं फॉर यूटीआई वो हो रहे होते हैं. और तो इसके अंदर यूटीआई को ट्रीट करने के लिए पहला स्टेप ये होता है कि आप उसके नेक ऑफ ब्लैडर को दोबारा एलिवेट करते हो पैकिंग से या पैसरी से. जब आप यूट्रस को वापस रिड्यूस मास को करते हो तो उसका नेक ऑफ ब्लैडर दोबारा अपनी नॉर्मल पोजीशन में जाता है और कंप्लीट एम्प्टिंग ऑफ ब्लैडर होता है और रेजिडुअल वॉल्यूम ऑफ यूरिन कम से कम रह जाता है. जब रेजिडुअल वॉल्यूम ऑफ यूरिन मिनिमल रहेगा तो फिर उसके अंदर यूटीआई नहीं होगा. एग्जैक्टली एस्टिमेट कि उसका फ्रीक्वेंसी अर्जेंसी नॉक्टूरिया वगैरह कितना है ताकि उसकी इनकॉन्टिनेंस को आप रूल आउट कर सको. और फिर आप यू गेट टू नो कि उसको ट्रीट जब आप उसका एक दफा यूटीआई कम्प्लीटली ट्रीट कर लेते हो तो फिर आप एग्जैक्टली डिफ्रेंशिएट कर लेते हो कि इट वाज नॉट एक्चुअली ये मिक्स्ड इनकॉन्टिनेंस वाले नहीं सिर्फ स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस वाले सिम्टम्स है और फिर आप उसको स्पेसिफिकली ट्रीट करते हो. लेकिन अगर यूटीआई ट्रीट करने के बाद भी उसको मिक्स्ड इनकॉन्टिनेंस रहता है और मास रिड्यूस करके भी रहता है तो फिर इट मींस दैट यू नीड सबट्रैक्टिव सिस्टोमेट्री. ठीक है. यस मैम ठीक है समझ आ गई. ठीक है ना. खाली यूटीआई को वैसे ही ट्रीट नहीं करना. इसलिए इसके अंदर ब्लैडर डायरी और उन चीजों का कोई इतना रोल नहीं है. उससे ज्यादा जरूरी ये है कि आप पैकिंग करो उसके अंदर या पैसरी रखें और फिर उसका यूटीआई ट्रीट करें तो फिर आप एग्जैक्टली अंदाजा लगा सकते हो कि उसको असल यूरिन के क्या सिम्टम्स हैं. ठीक है ठीक है. चलो अब इसका जो मैनेजमेंट है वो मेरे ख्याल है नेक्स्ट टाइम हम अगली दफा पूरे सिनेरियोस बना लेंगे. बल्कि अगर फायजा ने केस प्रेजेंट किया आपसे ये एक तो यही वाला हो जाएगा पोस्ट मेनोपॉजल के अंदर विद ब्लड मिक्स डिस्चार्ज या ब्लीडिंग. दूसरा इसके अंदर उस पेशेंट में जिसमें हमने यूट्रस नहीं कंजर्व करनी. तीसरा हम वो कर लेंगे जिसमें यूट्रस कंजर्व करनी है. चौथा वो जिसके अंदर फर्टिलिटी विशेष भी है. तो ये सारे सिनेरियोस विद सर्जिकल प्रोसीजर्स डिस्कस कर लेंगे. मैम वॉल्ट भी. हाँ वॉल्ट भी ठीक है. हाँ वॉल्ट प्रोलैप्स भी कर लेंगे. पांचवा ये हो गया. ये लिख लो पांच सिनेरियोस और अगली क्लास में ये सारे और इसके मैनेजमेंट कर लेंगे इंशाल्लाह. ठीक है मैडम इंशाल्लाह. ठीक है ये मैडम कब होगी? मैडम नेक्स्ट क्लास कब होगी? मेरी क्लास नेक्स्ट वेडनेसडे नाइट. थैंक यू मैडम. थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेजेंस. मैम 11 o'clock ही होगी. हाँ क्यों जल्दी कर दूं टाइम थोड़ी जल्दी कर ले. चलो मैं देख लेती हूँ. असल में ये बस टाइम है जब कोई और डिस्टर्ब नहीं कर सकता ना. वरना होता ना कि कभी क्लिनिक कभी पेशेंट्स कभी ये फिर वो. नहीं मैडम बहुत अच्छी क्लास हो जाते हैं. कोई नहीं कोई अच्छी बात है. ठीक है मैम बस क्लास लेने कह रहा होते हैं ले ले. मैं तो कोई थैंक यू डॉक्टर रुबा. ठीक है. Thank you, ma'am. Allah Hafiz, ma'am. Ji, puch le. Amma, awaaz nahi aa rahi. Ma'am, pelvic scan mein humne residual volume ke liye bhi puch le. Nahi, hamara wo kaam nahi hai. ठीक है जो हमारा काम है अपने आप को फोकस रखो. लेकिन हमें ये पेल्विक स्कैन में शुड वी आस्क फॉर रेसिडुअल वॉल्यूम आल्सो? यू डोंट नीड टू बट यू जस्ट नीड टू हैव अ कांसेप्ट के एनीबॉडी हु इज हैविंग प्रोलैप्स विल बी हैविंग मोर ऑफ द रेसिडुअल वॉल्यूम ऑफ यूरिन. खुद से पूछने की जरूरत नहीं है.
हाँ जब यूटीआई उन्होंने दे दिया ना यूरिन कंप्लीट के अंदर आपको 10-15% या मेनी परसेंट दे दिए, एंड व्हेन यू आर ट्रीटिंग यूटीआई ड्यूरिंग योर मैनेजमेंट, जब आप मैनेजमेंट वाला वाइवा कर रहे होगे तो यूटीआई को ट्रीट करने के लिए जब आप कहोगे ना, तो उसके लिए आपने पहले रिड्यूस करना है प्रोलैप्स को, और उसके बाद आपने अलग से रेजिडुअल वॉल्यूम और उनको चक्रों में खुद से पढ़ने की जरूरत नहीं है। ओके मैम, थैंक यू मैम। अच्छा डॉक्टर, केयूबी होगा, केयूबी भी साथ में होगा मैम? केयूबी सेकंड डिग्री प्रोलैप्स एंड बियॉन्ड में आप मांगोगे। अच्छा डॉक्टर रुबा, ये क्लियर कर देंगे, ये जो पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग के टॉक्स आर्टिकल्स में लिखा हुआ है कि आप उनमें तब भी करेंगे जब वो फ्लूइड इन एंडोमेट्रियम होता है, ये क्या इंडिकेट करता है, यानी क्या पायोमेट्रा हेमेटोमेट्रा इस तरीके का इंडिकेट करता है? देखो मेरी बात सुनो, जो फ्लूइड इन एंडोमेट्रियम है ना, अगर वो पोस्ट मेनोपॉजल पेशेंट के अंदर, अब तो हर एक में इट्स वेरी रेयर थिंग टू फाइंड एक्सेप्ट कि शी इज ब्लीडिंग, और अगर वो आ जाता है तो फिर तो डेफिनेटली फिर तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये हमने एक्चुअली मैनेजमेंट में मैंने आपसे डिस्कस करना था कि पोस्ट मेनोपॉजल में किस वक्त हमने पिपेल कहना है, किस वक्त हमने हिस्टोस्कोपिक डीएनसी कहनी है, और किस वक्त हमने ब्लाइंड डीएनसी कहनी है, जब हमें अल्ट्रासाउंड पे ऐसी क्या सस्पिशन हो, ये भी एक थोड़ी सी डिटेल्ड बात है, तो ये भी अगली दफा करेंगे। ये जो पहला सिनेरियो हमने बनाया पोस्ट मेनोपॉजल विद प्रोलैप्स का, उसमें हम डिस्कस करेंगे। तो उसके अंदर जो फ्लूइड इन एंडोमेट्रियल कैविटी है ना, तो वो वाली वो आ जाए तो फिर तो डेफिनेटली फिर तो ऑब्वियसली यू नीड टू गेट अ सैंपलिंग डन ना, वो तो एक बहुत बड़ी इंडिकेशन है। देखो अगर तो वो ज्यादा इंडिकेट करता है पायोमेट्रा को, पायोमेट्रा हो गया तो वैसे ही सैंपलिंग हो या ना हो मोर देन 50% पेशेंट्स विल हैव सी इट, ठीक है। उसके अलावा जो फ्लूइड शो करता है वो अब उसके बाद कम चांस रह जाता है कि वो कोई उन्हें क्लॉट नजर आया है या फिर वो उनको कोई इन्फेक्शन वाला फ्लूइड नजर आया, लेकिन पायोमेट्रा जो शो कर रहा है ना वो तो फिर सी है पोस्ट मेनोपॉजल में। मैडम मैं इसलिए पूछ रही थी रेगुलरिटी और ब्लड सप्लाई, मैं इसकी सैंपलिंग उसके अकॉर्डिंगली करूं, क्योंकि अगर इररेगुलर एंडोमेट्रियम दे देते मुझे तो फिर मैं स्टेरोस्कोपिक प्रोसीड करूं। बिल्कुल बिल्कुल, ये सारा हम डिस्कस करेंगे अपने फर्स्ट वाले सिनेरियो में, ठीक है। ये तो ये 5 सिनेरियोस लिख लेना, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट में करेंगे। थैंक यू सो मच, थैंक यू मैम, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ मैम।